Good afternoon all, and welcome to the national webinar on accountability of the research productivity organized for the teaching faculty, library professionals and research scholars in an online mode under the aegis of RUSA by the Gujarat Research Society, Hansraj Jeevandas College of Education. Research is an important aspect and is having major weightage in the academic world. We all conduct many research activities throughout in our professional career. We also publish research papers in many journals. But what about the quality of these research activities conducted? And here the question of accountability of the research productivity arises. Quality is high when its representing number is high, is applicable in each area of our life. In the research too. So how this research productivity is counted? In today's webinar, our resource person, Dr. Mangala Hirwade ma'am, will discuss the various and authentic parameters, metrics, and tools used for the counting of the research output. I now request our IQLC coordinator, Dr. Usha Borkar, to welcome the gathering. Over to you, Usha ma'am. Thank you. Thank you, Manisha ma'am. Good afternoon, one and all. It's my proud privilege to have received this opportunity on behalf of our parent body, Gujarat Research Society, our principal madam, Dr. Anita Swami, and the entire HJC team to welcome our esteemed resource person, Dr. Mangala Hirwade madam, associate professor and former head of Department of Library and Information Science, Rashtra Sant Tukoji Maharaj Nagpur University. And also I extend a warm welcome to all the teachers, teacher educators, library professionals and research scholars to this one day national webinar on accountability of the research productivity organized by HJC Library and Internal Quality Assurance Cell of HJC under the aegis of RUSA. Gujarat Research Society's Hansraj Jeevandas College of Education is a pioneer teacher education institution and one of the very few autonomous colleges of education in India. The college was established by Dr. Madhuri Shah, nationally and internationally acclaimed educationist, former vice chancellor of SNDT Women's University, and former chairman of University Grants Commission. Since its inception, the college, under the leadership of various stalwart academicians, has bloomed into a thriving center for research. Today, the college boasts of having all its faculty accomplished PhD and undertaking major and minor research projects. Advancing research and generating knowledge is a fundamental role of academicians in higher education. As we all are aware, academicians are evaluated in terms of their accomplishments in teaching, scholarship, and service, the three criteria codified in promotion and tenure guidelines across academia. Accordingly, the institutions do attach great value to the research and scholar productivity of their faculty. The more accomplished a college's research and publishing profile, the better positioned it will be to secure better ranking and accreditation, also to attract and retain quality faculty, and to appeal to more prospective students. It is for this reason that the responsibility of any institution is to provide policies, practices, and resources necessary to foster the type of environment capable of sustaining high levels of scholarly production and dissemination. Any research assumes greater significance when the research results, research knowledge, research skills, and research practices are shared as widely as possible. But all this needs to be done with responsibility and accountability. One finds that accountability is rarely practiced in the conduct of research, specifically in publishing research. Results. Research culture, competency, and accountability
have a positive and highly significant relationship with research productivity. Meanwhile, publishing results is one of the most essential predictors of research productivity. With these considerations, Team HJC, under the dynamic leadership and guidance of Sri Rajiv Hazrat Sir, President, Gujarat Research Society, our Principal Madam Dr. Anita Swami, felt a need to explore dimensions to be considered and practiced in ensuring accountability of the research productivity. For this webinar, we could not think of a better expert than Dr. Mangala Hirwade Madam. Her contribution in the field of library science and information is impressive and incredible. I am confident that you will find Dr. Hirwade's session extremely informative and above all, valuable in your own journey of being an accountable researcher. I once again welcome all of you and thank one and all. We truly appreciate your zeal and enthusiasm to being a lifelong learner and researcher. With this, I request my colleague, Dr. Vaishali Sawant, Associate Professor at JC, to introduce our esteemed resource person, Dr. Mangala Hirwade Ma'am, to all the participants. Over to you, Dr. Sawant. Thank you, Dr. Usha. Good afternoon to each one of you. I am not in competition with anyone but myself. My goal is to improve myself continuously, a quote by Bill Gates. For a researcher, it is essential to update oneself with research and publication related information. To equip us with this knowledge, we have with us Dr. Mangala Hirwade. Madam is presently working as Associate Professor at Department of Library and Information Science, RTM, Nagpur University. Madam has also worked in capacity of Head of Postgraduate Teaching Department of Library and Information Science at RTM University. Madam has presented papers and has chaired sessions at national and international level conferences and seminars in countries such as USA, Sri Lanka, and South Africa. Madam has delivered more than 200 lectures in refresher and orientation courses. Under Madam's guidance, 17 students have been awarded PhDs. Madam has published more than 130 research papers, authored 5 books, and edited 11 conference proceedings. Madam has, to her credit, major and minor national level research projects and also international research projects, to mention UNESCO SALIS Information Literacy Interactive Portal for South Asia and UNESCO Handbook on Open Access and Encyclopedia of Cyber Behavior. Madam is editor of journal Information Age and WebGeor. And the list of achievements goes on and on and on. But I would like to mention a few remarkable achievements of Madam. Madam is a recipient of 2011 Emerald Indian List Research Fund Award, UK. Best Citizen of India Award, 2011. P.V. Varghese Best Paper Award, 2002, ILA New Delhi. Grantha Mitra Puraskar, 2010, for research and special contribution in library and information science. Shiksha Ratna Puraskar, 2011. Madam, it is indeed an honor to have you with us today. On behalf of Gujarat Research Society's Hansraj Jeevandas College of Education, our principal, Dr. Anita Swami Madam, staff and participants, I extend a warm welcome to you, Madam, and request you to commence with your session. Thank you so much, Madam. So friends, shall I start? So today I'm going to talk on research metrics, okay? Which is a very important topic for all the teachers, all the students, and the researchers, right? Just I'm going to share my screen over here.
मैडम प्लीज मुझे स्क्रीन शेयर का बटन दीजिए। प्रोवाइडेड यस visible? Yes ma'am, it's visible. Okay. So once again a very good afternoon to all of you, and let's start the session on research metrics, right? So very first slide I'm going to show you is this, that is UGC has given a list of journals, right, as you all know, and now latest the list is available on the web, and you can see it is Consortium for Academic and Research Ethics, that is UGC CARE, right? See, the experts from every subject, I would like to off the screen. Just a second. Main just video off kar rahi hu, mera bandwidth problem is there. Okay. Now see here. This is the list, and UGC has given a list of quality journals, right? And it is expected from the teachers and researchers to publish their papers in the journals which are listed by UGC CARE. Okay, see, this UGC CARE is divided into two groups, that is list group 1 and group 2. Group 1 covers the journals which are shortlisted by the subject expert in respective subjects, right, and recommended by the committee, right? And group 2 includes the journals indexed in globally recognized databases like Scopus, and other one is Web of Science, right? So the UGC is expecting that the teachers should publish their quality papers in these quality journals, right? Now we will see in detail. Okay, see here, you can see it is group 1 UGC CARE list. Okay, here there are 329 journals from sciences, 265 from social sciences, arts and humanities 311, multidisciplinary 36, and Indian languages 200 journals are there. Okay, when you search for social sciences, see, it will give you the details of each and every journal. See here, 302 journals under social sciences are listed by the UGC CARE experts, right? And this is all actually the list, and you can view the details of the journal from this particular link. Now you can see, as far as library and information science, my subject goes, there are only 19 journals listed in group 1 of UGC CARE list. So you can also search for the journals in your field. Actually, this is a standard database, and it is reviewed by the experts, and then they have shortlisted the journals for publication. So you must try to send or publish your papers in these journals in the first phase, right? Then you can go for group 2, and group 2, that means the journals which are indexed by Scopus and Web of Science, right? Now you can see the list continues over here, and these are all the journals from my field. Now you can see the second group of UGC CARE. Isme aap dekh sakte hai, it includes the journals indexed in Web of Science. Web of Science is providing you three services,
three citation indexing services, that is Arts and Humanities Citation Index, then Science Citation Index, and then comes Social Science Citation Index, right? And it also recommends the Scopus database and all the journals indexed in Scopus database. You can see from this particular link given in UGC CARES page. Okay. Now, friends, it is rightly said by William Thompson and Lord Kelvin that if you can measure that of which you speak and can express it by a number, you know something of your subject. But if you cannot measure it, your knowledge is meager and unsatisfactory, right? So this measurement is very, very important. देखिए आपका अगर पेपर पब्लिश होता है किसी जर्नल में तो सबसे पहला जैसे हम सब टीचर्स हैं यहाँ पर और एक चीज ध्यान में रखिएगा कि हमारा जो एपीआई है एपीआई में हमें जर्नल पब्लिकेशंस की जो मार्क्स है तो उसके लिए सबसे पहला पैरामीटर जो था आईएसएसएन नंबर होना चाहिए दैट इज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सीरियल नंबर होना चाहिए लेकिन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सीरियल नंबर आपको जो मिलता है वो एक्चुअली दैट इज नॉट द मेजर ऑफ क्वालिटी वो सभी जर्नल्स को मिलता है दैट इज फॉर बिब्लियोग्राफिकल कंट्रोल राइट लेकिन उसके बाद में जो क्राइटेरिया है जैसे वेदर द जर्नल इज पीयर रिव्यूड और नॉट देन वेदर द जर्नल इज इंडेक्स्ड इन साइटेशन इंडेक्सिंग डेटाबेस then whether the journal is having the impact factor or not so these all are actually the research metrics right we will see one by one all the things now what is actually the research impact see research impact is the effect research has beyond academia when the knowledge generated by our research contributes to benefits and influences the society culture our environment and the economy it is said to have research impact right now you can see what are the terms how this research impact is measured so there are several types available the first one is you can go for citation impact citation का मतलब होता है how many people have referred to your paper and they have given citation to your paper in their paper all right that is citation impact impact and based on the citations impact factor of the journals are calculated so the very first one is citation impact and impact factor services then comes journal impact then comes book impact then research impact that is individual basis okay and measurement of esteems so research impact can be measured in these terms now we will see first that is citation measuring databases which are the citation measuring databases available worldwide see here you can see there are many okay but see you must know Scopus, Web of Science, Google Scholar, Indian Citation Index. These four are very, very important citation impact evaluation tools. And some other are also there, ProQuest, Ovid, Jester, Social Sciences Research Network, then Philosopher's Index, somewhat Taylor and Francis also gives you, then Sage Online Journals. But we will understand the first four, okay? Scopus, Web of Science, Google Scholar, and Indian Citation Index. These four are very important for all of us. Now, I will talk about Scopus first. See, Scopus, जो है वो 2004 में शुरू हुआ और एल्सवियर जो है इसे मेंटेन करता है स्कोपस यू कैन सी दिस इज एक्चुअली द स्कोपस पेज एंड इफ यू वांट टू सर्च बाय ऑथर्स नेम यू कैन सर्च फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पेज ओके सी हियर कंटेंट कवरेज गाइड इज आल्सो गिवन स्कोपस सोर्स लिस्ट इज आल्सो गिवन बुक टाइटल लिस्ट इज आल्सो देयर एंड स्कोपस डिसकंटिन्यूड सोर्सेस लिस्ट इज आल्सो देयर
ओके स्कोपस अगर वो जर्नल उतनी क्वालिटी मेंटेन नहीं करता है तो स्कोपस क्या करता है उसको डिसकंटिन्यू कर देता है उसका इंडेक्सिंग एंड यू कैन ऑल्सो सी द जर्नल रैंकिंग्स आपके विषय में उस साल में कौन सा जर्नल टॉप मोस्ट है तो उसका पूरा रैंकिंग आपको स्कोपस द्वारा मिलता है. नाउ this is actually the recent coverage of Scopus. You can see it is indexing 25,100 titles and out of that 23,452 are peer reviewed journals and that too 5,500 are fully open access journals, right? Then it is also indexing 294 trade publications, 852 book series, and you can see over 9.8 million conference papers worldwide. Okay, so Scopus is very important database. And अगर आपने NAC के guidelines अगर देखे हैं, तो अभी NAC आपको Scopus और Web of Science journals and UGC CARE journals में जो आपके papers published है उतने ही publications को मान रहा है उतना ही आपको weightage मिल रहा है, right? So this is new development. बाकी journals में अगर आपका paper आता है तो NAC को उससे कोई लेना देना नहीं है, right? You can see over here I have searched for my name, that is Hirwade Mangala. Okay, so I received some results. You can see there are 9 results received. Okay, and according to Scopus, my H index is 3. I'm going to explain you each and every metric in detail, right? What is H index and all? But see, it is showing that my H index is 3 and my 9 papers are indexed in published in Scopus index journals, right? See, it is also giving citations. ये जो 9 paper है उसको कितने citations मिले हैं तो वो citations को भी आप देख सकते हो through Scopus page, right? अभी देखिए आप यहाँ पे देखेंगे कि ये मेरे document titles है and ये journal के नाम है जो Scopus में indexed है, right? अभी स्कोपस का डेटाबेस अगर आपको सर्च करना है तो इट इज सब्सक्रिप्शन बेस्ड डेटाबेस, लेकिन आपको जर्नल के नाम जो है वो यहाँ से मिल जाते हैं. जस्ट आपका सब्जेक्ट यहाँ पर आप डालेंगे, कोई भी एक सब्जेक्ट आपका जो है वो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में जैसे मैंने लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस को क्लिक किया, अप्लाई किया, तो वो मुझे 289 रिजल्ट्स बता रहा है. मतलब लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के 289 जर्नल्स ऐसे हैं वर्ल्ड वाइड पब्लिश्ड जो कि स्कोपस इंडेक्स करता है. नाउ यू कैन आल्सो सी ओवर हियर, देखिए यहाँ पे जैसे ये जर्नल है तो उसका साइट स्कोर वो बताता है, देन ये साइटेशंस उसको कितने मिले वो बताता है, टोटल डॉक्यूमेंट्स कितने हैं वो बताता है, और ये पूरे डिटेल्स जो है ये यहाँ तक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है. ओके, सब्सक्रिप्शन नहीं भी रहा तो भी आप ये सब चीजें देख सकते हो एंड यहाँ से आप पूरी लिस्ट जर्नल्स की जो है जो भी सोर्सेस को इंडेक्स कर रहा है यू कैन डाउनलोड फ्रॉम हियर, राइट? नाउ यू कैन सी जैसे इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करना है तो टोटल नंबर ऑफ साइटेशंस कितने मिले और टोटल नंबर ऑफ साइटेबल आइटम्स कितने हैं, ये दो चीजें लगती है. तो देखिए ये जर्नल के लिए आप देख रहे हो कि इतने 84 डॉक्यूमेंट्स 84 पेपर्स उसमें पब्लिश हुए हैं 3 साल में, राइट? तो इसका फॉर्मूला जो है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन एक चीज यहाँ पे बताना आपको बहुत जरूरी है, दैट इज NAC इज आल्सो आस्किंग फॉर SNIP एंड SGR वैल्यूज फॉर योर पब्लिकेशंस. सी व्हाट इज SNIP एंड व्हाट इज SGR? SGR स्टैंड्स फॉर स्कीमेगो जर्नल रैंकिंग एंड SNIP स्टैंड्स फॉर सोर्स नॉर्मलाइज्ड इम्पैक्ट पर पेपर. Impact per paper, okay, it is 3.6, right?
Now, SJR is a scheme echo journal rank, and these two values, आपके पास में अगर सब्सक्रिप्शन नहीं भी है स्कोपस का तो भी आप, मैंने जो अभी साइट आपको बताई स्कोपस की, उसमें जाके आप अपने पब्लिकेशन के ये वैल्यूज लिख सकते हो। उससे आपका सीवी ज्यादा अच्छा दिखेगा और नैक के लिए भी यही सब वैल्यूज की जरूरत होती है। नाउ सी, इट इज गिविंग यू द साइट स्कोर, राइट। साइट स्कोर जो है उसमें 3 साल का डाटा लगता है, राइट, स्कोपस के मैट्रिक्स के अनुसार। उसमें आप देखेंगे कि 2015-17 में 84 डॉक्यूमेंट्स थे और ये 84 डॉक्यूमेंट्स को 2018 तक 635 साइटेशंस आए। 635 डिवाइडेड बाय 84 दैट कम्स टू 7.56। ओके, एंड सी, हर एक जर्नल का साइट स्कोर देन एसजेआर और एसएनआईपी उसको स्कोपस से आपको मिलता है। और ये वैल्यूज हम आराम से, अगर आपका पेपर पब्लिश हुआ है इन जर्नल्स में, तो आप आराम से लिख सकते हो। ओके, दूसरा जो सर्विस है दैट इज वेब ऑफ साइंस। सी, वेब ऑफ साइंस जो है वो अभी रिसेंट नाम है, लेकिन ये जो साइटेशन इंडेक्सिंग सर्विस थी वो यूजिन गारफील्ड ने शुरू की थी। पहले वो मैनुअल फॉर्म में, पब्लिश्ड फॉर्म में आते थे वो साइटेशन इंडेक्सेस, और अभी थॉमसन एंड रूटर कंपनी ने उसको टेक ओवर किया है और उसे ऑनलाइन बनाया है वेब ऑफ साइंस। आप सबको एक चीज मैं बता दूं कि वेब ऑफ साइंस का एक्सेस हर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को दिया गया है, राइट। और दूसरी चीज, अवेयरनेस कम होने की वजह से क्या हो रहा है कि लोग इसको यूज नहीं कर रहे, और मतलब फ्रिक्वेंटली हमको फोन आता है उनके लोकल रिप्रेजेंटेटिव से कि दैट सर्विस इज अंडर यूटिलाइज्ड। लेकिन अभी आपको बहुत ही ध्यान से देना होगा, क्योंकि यूजीसी ने अभी क्वालिटी के जो क्राइटेरिया है वो बदल दिए है, राइट। सी, इट इज वेब ऑफ साइंस, और इसका जो स्टैटिस्टिकल डेटा है आप क्लैरिवेट से निकाल सकते हो। सी, दिस इज द पेज ऑफ वेब ऑफ साइंस, यहाँ पे आप देख सकते हो। अभी मैं आपको जो भी दिखा रही हूँ वो पूरी चीजें ओपन एक्सेस में अवेलेबल है, उसके लिए किसी चीज का सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं है। Here you can see, from here you will get the masters list, and here you can search for journals of your subject, right? Then here you can see Web of Science coverage link is there. If you want to publish in open access journal, then this link is there. You can identify and shortlist open access journals in Scopus, and category wise also you can search. Okay, see. We'll go ahead. See, it is also giving you the statistics like this, that top 5 papers most cited. Okay, in this way also you can get the information from this Web of Science. Okay, see here, when I have given the keyword library and information science, I retrieved 20,118 papers over here, right? See, when I'm narrowing the search, उसमें मैंने social science citation index लिए, तो वो results हो गए 3496. You can see here emerging sources citation index है. Emerging sources citation index का मतलब ये है कि web of science मानता है कि ये journals quality है, लेकिन उन्होंने अभी तक उसको index नहीं किया है. So, उसमें भी अगर आपका पेपर आता है तो आप काफी अच्छी जगह पब्लिश किए हो, राइट। नाउ इंक्लूड ओपन एक्सेस ओनली, तो ओपन एक्सेस के इतने सारे जर्नल्स की लिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाती है, राइट। हमारे फील्ड के आप देख सकते हो, अभी यहाँ पे कुछ जर्नल्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। यू कैन गो टू इन इमर्जिंग sources citation index. See, always remember, emerging sources citation index जो है उसको
उन्होंने इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए नहीं लिया है, ओके, कोर डेटाबेस में नहीं लिया है, बट दे हैव गिवन द रिकॉग्निशन टू दोस जर्नल्स, ओके. नाउ दिस इज वन ऑफ द जर्नल. नाउ दिस इज द इंट्रोडक्टरी पार्ट ऑफ वेब ऑफ साइंस. नाउ आई एम कमिंग टू द थर्ड वन, दैट इज गूगल स्कॉलर. सी फ्रेंड्स, इफ यू आर पब्लिश्ड पेपर आर अवेलेबल इन गूगल स्कॉलर, देन गूगल स्कॉलर प्रोवाइड्स यू वन सर्विस, दैट इज माय साइटेशन सर्विस, ओके. एंड गूगल इज गिविंग यू सो मेनी सर्विसेस. गूगल स्कॉलर इज गिविंग यू सो मेनी सर्विसेस. नाउ यू कैन सी, if you put your name as an author in Google Scholar search box, this is additional service you are getting, okay. This is cited by, this paper has been cited by 27 people, okay. And suppose if you want to see ki aapka paper kisne cite kiya hai, to know the quality of the paper, and one more thing, in which country they have been cited. So aap yahan pe kya kar sakte ho, यहाँ पे क्लिक करके वो 27 लोग जो है वो आप देख सकते हो. गूगल स्कॉलर इज ऑल्सो गिविंग यू माई साइटेशन सर्विस. उसमें आपको रजिस्टर होना पड़ता है. रजिस्टर होने के बाद में वो गूगल स्कॉलर में आपके जितने भी पेपर्स है वो आपको एक जगह लाके देता है. सी, मेरे 20 पेपर्स जो है वो गूगल स्कॉलर में इंडेक्स्ड है, और ये 20 पेपर्स को साइटेशंस कितने मिले, 152 citations मिले है, और according to Google Scholar my age 7 and I-10 index is 6. I-10 index का मतलब है ये कितने papers को 10 से ज्यादा citations मिले है, right? मतलब 10 से ज्यादा citations अगर मेरे 6 इसको मिले है papers को, तो मेरा I-10 index 6 हो गया, right? Now this H index is also a popular matrix, okay, and according to Google Scholar my H index is 7, right, over here. अभी देखिए ये H index calculate कैसे किया जाता है. देखिए मेरे 10 articles publish हुए, right, यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा पहला article उसको 20 citations मिले है, then second को 18, third को 15, fourth को 13, 5 को 10, 6 को 9 और 7 वाले को 8 citations मिले हैं, लेकिन 8 वाले को 2 मिले हैं, इसलिए मेरा H index जो है वो H index मेरा 7 है, क्योंकि मेरे एटलीस्ट 7 पेपर्स को 7 से ज्यादा बार citations मिला है. मेरा H index 8 कब बनेगा, जब ये फिगर 8 हो जाएगा, तब या 9 हो जाएगा, तो उसको फिर मेरा एच इंडेक्स बढ़ेगा. लेकिन फ्रेंड्स, एच इंडेक्स में एक बहुत बड़ा लिमिटेशन है. वो लिमिटेशन ऐसे है कि 10 पेपर है ना, तो आपका एच इंडेक्स 10 के ऊपर नहीं जाएगा, राइट. तो नंबर ऑफ पेपर्स आपके बढ़ते रहेंगे तो ही आपका एच इंडेक्स बढ़ेगा, अदरवाइज नहीं. कभी कभी कैसे होता है कि रिसर्च प्रोडक्टिविटी का एक पीरियड होता है पूरा लाइफ स्पैन में, है ना, तो उसके बाद में आपका एच इंडेक्स उतना की उतना ही रहेगा. तो दिस इज एक्चुअली द लिमिटेशन फॉर एच इंडेक्स. अभी देखिए गूगल स्कॉलर इज गिविंग यू सम एडिशनल सर्विसेज आल्सो, लाइक इट विल गिव यू द टॉप पब्लिकेशंस, ओके. हियर यू कैन आल्सो सी द कैटेगरी लिंक इज गिवन, एंड अंडर दैट सपोज इफ यू वॉन्ट टू नो सोशल साइंसेज जर्नल्स को अगर हम क्लिक करते हैं तो देखिए यू कैन सी इवन यू कैन गो फॉर सब कैटेगरीज आल्सो. लेकिन अभी वो बता रहा है कि जर्नल ऑफ बिजनेस एथिक्स इज ऑन टॉप पोजीशन, ओके, द मोस्ट पॉपुलर जर्नल इन अंडर सोशल साइंसेस कैटेगरी, ओके. तो इस प्रकार से भी जर्नल रैंकिंग सर्विस आपको गूगल स्कॉलर भी देता है. देखिए मैंने सब कैटेगरीज को अभी क्लिक किया. सब कैटेगरीज को जब मैं क्लिक करती हूँ और मैं इसमें से आप कोई भी सब्जेक्ट आपका चुन सकते हो. मैंने लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस को चुना, तो देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो कि अकॉर्डिंग टू गूगल स्कॉलर द टॉप मोस्ट जर्नल इन आवर फील्ड इज जर्नल ऑफ द एसोसिएशन फॉर इंफॉर्मेशन साइंस एंड टेक्नोलॉजी.
then comes cytometrics, then comes Journal of Informatics. So in this way, you can search in your subject also from Google Scholar. So these are actually the tools for the selection of journals for publications. Okay. Now, I am coming to the fourth citation index tool, that is Indian Citation Index. देखिए हमने अभी इंट्रोडक्टरी इन्फॉर्मेशन स्कोपस के लिए है, वेब ऑफ साइंस के लिए है, थर्ड वन इज गूगल स्कॉलर के लिए है, एंड नाउ फोर्थ वन इज इंडियन साइटेशन इंडेक्स, राइट? See, actually, this is for India. You can see recently 1270 journals which are published from India are indexed in Indian Citation Index. This is subscription-based service, but you can register over here and you will get the guest access for few days, okay? See, here you can see 1270 publications are indexed. This many 798,686 articles are there, okay, and these many references are there, and this is the search box given over here, and you can make the advanced searches also by using Boolean logic. Now how many journals subject wise are indexed in Indian Citation Index, you can see over here. आप देख सकते हो एग्रीकल्चर के 87 है, देन बॉटनी के 38 है, इंजीनियरिंग के 65 जर्नल्स जो है वो इंडियन साइटेशन इंडेक्स में इंडेक्स्ड है. ओके, यू कैन गो सी, दिस इज लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के 16 जर्नल्स हैव बीन इंडेक्स्ड इन इन आईसीआई. ओके, इंडियन साइटेशन इंडेक्स. सो ये जो ICI है, ये हमारी नेशनल इंडेक्सिंग सर्विस के नाम से भी हम जान सकते हैं इसको, एंड इट इज अ न्यू सर्विस. अभी वो धीरे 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 बढ़ रही है. नाउ यू कैन सी, वो ये जो सर्विस है ये क्या क्या कवर करती है जर्नल्स में से. ये रिसर्च आर्टिकल्स, रिव्यू आर्टिकल्स, शॉर्ट और ब्रीफ कम्युनिकेशंस, एडिटोरियल एंड लेटर टू एडिटर्स, then research notes, case studies, case reports, opinion papers and observations को index करती है. And what is not included in ICI, and the first one is advertisements, digests, obituaries, then book reviews, news and views, announcements, and from the desk को वो index नहीं करती है, right? अभी हम देखेंगे कि इसको आपको गेस्ट एक्सेस लेना है, तो आपको आपकी इंफॉर्मेशन यहाँ देने के बाद में यू हैव टू रजिस्टर. ओके, आपको मेल आ जाएगा, तो उसमें आपका पासवर्ड लिखा रहेगा गेस्ट एक्सेस के लिए, राइट? और वो गेस्ट एक्सेस हो सकता है फ्यू आवर्स के लिए हो या फ्यू डेज के लिए हो. नाउ यू कैन सी ओवर हियर कि इसमें क्या क्या सर्विसेज देता है इंडियन साइटेशन इंडेक्स. सिंपल सर्च, इंस्टीट्यूशन एनालाइजर है. यही लिंक्स तभी खुलेंगे आपको जब आप उसके मेंबर बनेंगे, ठीक है? डेटा कंपेयरर है, जर्नल एनालाइजर है, मार्क्ड रिकॉर्ड्स, सर्च हिस्ट्री, साइटेड रेफरेंस सर्च और एडवांस सर्च, ये पूरी सर्विसेज आपको ICI देता है. अभी हम देखेंगे कि हर सर्विस में क्या क्या सुविधाएं हैं. देखिए, यू कैन सर्च बाय गिविंग द कीवर्ड. हियर बिब्लियोमेट्रिक कीवर्ड इज गिवन and it should be included in topic, okay? Then click on search button. So it is showing me 93 results. देखिए 93 papers जो है वो bibliometric पे publish हुए हैं जो ये ICI के index journals में है, right? अभी देखिए वो क्या क्या details देता है. आप यहाँ पे देखेंगे कि वो आपको दिखा रहा है time cited, मतलब ये पेपर कितनी बार साइट हुआ है, तो 6 बार साइट हुआ है. उसमें कितने रेफरेंसेस दिए हैं ऑथर ने, तो उसमें ऑथर ने 14 रेफरेंसेस दिए. अभी और थोड़ा आगे चलते देखिए, ये पर्टिकुलर जो सर्विस है वो आपकी बिब्लियोग्राफिक इंफॉर्मेशन पेपर की, एब्स्ट्रैक्ट पेपर का कीवर्ड्स कौन से लैंग्वेज में है वो, और आपने वो पेपर में कितने रेफरेंसेस है, वो सबको आपको डिटेल्ड आपको देता है व्हेन यू
search this particular database. Okay, and it is also giving you how many times it was cited. Okay, अभी आप देखेंगे आगे चलते हैं. यहाँ पे देखिए वो references बता रहा है 14, मतलब ये पेपर में ऑथर ने 14 references दिए हैं, वो 14 references ये है, right? तो इस प्रकार से आपको जो citation counts है वो ये service provide करती है Indian Citation Index. देखिए हमारा जो पुराना यूजीसी अप्रूव्ड लिस्ट जो होती थी, राइट, तो यूजीसी अप्रूव्ड लिस्ट में इंडियन साइटेशन इंडेक्स में के सभी जर्नल्स जो थे उसको लिया गया था. लेकिन अभी जो यूजीसी केयर की कमिटी है उन्होंने आईसीआई के जर्नल्स भी बाहर कर दिए हैं, लेकिन अभी उसको री एग्जामिन कर रहे हैं वो, और उसका इंक्लूजन धीरे धीरे हमारी यूजीसी केयर लिस्ट में हो जा रहा है, राइट. देखिए इस प्रकार से आपको साइटेशन रिपोर्ट्स भी वो जनरेट करके देता है, यू कैन सी ओवर हियर. ओके, रिफाइन सर्च का ऑप्शन है, रिफाइन विद इन इंस्टीट्यूट का ऑप्शन है, देन नेविगेट विद इन प्रीवियस सर्च का भी ऑप्शन है, और स्पेशली तीन सर्विसेज प्रोवाइड करता है आईसीआई. पहला है इंस्टीट्यूशन एनालाइजर, दूसरा है डेटा कंपेयरर, और तीसरा है जर्नल एनालाइजर, राइट. अभी इंस्टीट्यूशनल एनालाइजर जो है वो दो इंस्टीट्यूशंस की रिसर्च प्रोडक्टिविटी कंपेयर करके आपको देता है, ठीक है. जैसे मैंने यहाँ पे अगर इंस्टीट्यूशंस पकड़ा है ना, तो देखिए सर्च फॉर IARI, ओके, तो वो बता रहा है कि दिस इज IARI, और IARI के फैकल्टी के 4411 पेपर्स इन जर्नल्स में है जो आईसीआई में इंडेक्स्ड है, राइट. तो इस प्रकार से वो आपको रैंकिंग भी देता है इंस्टीट्यूशन की अकॉर्डिंग टू देयर रिसर्च प्रोडक्टिविटी. और आप देख सकते हो इस प्रकार से ईयर वाइज कितने आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, उसका ग्रोथ या डाउनफॉल कैसे हुआ है वो पूरा वो देता है. यू कैन सी ओवर हियर 441 आर्टिकल्स को कितने 4549 साइटेशंस मिले हैं, और ये 441 आर्टिकल में रेफरेंसेस में साइटेड आर्टिकल्स 1609 है, राइट. तो इस प्रकार से ओके, तो वो मुझे इस प्रकार से डिटेल जर्नल्स देता है, आर्टिकल्स देता है, ठीक है. साइटेड रेफरेंस मतलब ऑथर ने जो साइट किए, रेफरेंसेस साइट किए, उसमें भी आपको सर्चिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है साइटेड रेफरेंस सर्च में, ओके. इस प्रकार से आप वो भी सर्च कर सकते हो थ्रू द लिंक्स गिवन. हाँ, आप एक और चीज देख सकते हो कि कौन सा ऑथर ज्यादा साइट किया गया है, तो ऐसे स्टैटिस्टिक्स भी आपको यहाँ से मिलते हैं, ओके. टॉप मोस्ट ऑथर साइटेड, ओके. सो इस प्रकार से यू कैन सी. सो फ्रेंड्स, जो मेजर साइटेशन इंडेक्सिंग डेटाबेस होते हैं, जो आपको एच इंडेक्स देता है, इंपैक्ट फैक्टर देता है, तो ये मैंने आपको अभी बताया. उसके अलावा भी कुछ सर्विसेस है, लेकिन हमारे लिए ये चार सर्विसेस जाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने उसको डिटेल में लिया. लेकिन बाकी मैं जस्ट आपको बताना चाहती हूँ, ProQuest नाम का एक डेटाबेस है, देन यू कैन सी ओविड करके है, you can see the home pages of Ovid, okay. Then Jester social science research network is also there, then philosophers index is there, Taylor and Francis, and Sage online journals, right. Now I am coming to very very important part jo hum sabko pata hona chahiye, impact factor services, and that too genuine impact factor services. राइट, देखिए इम्पैक्ट फैक्टर जो है थॉमसन एंड रूटर का ISI फैक्टर के नाम से जाना जाता है. ISI स्टैंड्स फॉर स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट था वो, लेकिन वो जो ISI इम्पैक्ट फैक्टर है वही आपका काउंट किया जाएगा और स्कोपस का, राइट. अभी अकॉर्डिंग टू न्यू गाइडलाइंस ऑफ UGC, बाकी
जो भी सर्विसेस है उनके इम्पैक्ट फैक्टर नहीं चलेंगे, राइट? नाउ इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए 2 साल पीछे का डेटा होना चाहिए होता है। जैसे मुझे सेल नाम के जर्नल का 2009 का इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करना है तो मैं 2007 और 2008 ये 2 साल के कितने साइटेबल आर्टिकल्स है, मतलब कितने आर्टिकल्स पब्लिश हुए उसमें, ओके साइटेबल आर्टिकल्स है वो मैं आंकड़ा ले लूंगी, और ये पूरे साइटेबल आइटम्स को कितनी बार 2007 और 8 में दूसरे लोगों ने साइट किया वो आंकड़ा मैं ले लूंगी, राइट? अभी यहाँ पे आप देख सकते हो के देखिए यहाँ पे आप देखेंगे नंबर ऑफ आइटम्स पब्लिश्ड इन सेल इन 2008 एंड 2007 आर 343 प्लस 366 दैट इज 709, और ये 709 पेपर्स को 2008 और 2007 में इतने साइटेशंस मिले, दिस डिवाइडेड बाय दिस दैट कम्स टू 31.152 is the actually impact factor of सेल for the year 2009। अभी देखिए ये impact factor हमें देना है, हम क्या करते हैं, हमारा 2014 में पेपर पब्लिश हो गया, हम आज देखते हैं उसका इम्पैक्ट फैक्टर क्या है और वो हम देते हैं, ऐसा नहीं होता है। वो इम्पैक्ट फैक्टर हर साल बदलते रहता है, एक चीज को ध्यान में रखिए, क्योंकि ये जो नंबर ऑफ पेपर्स पब्लिश्ड और उनको मिलने वाले साइटेशंस ये आंकड़ा हर साल वेरी होता है, इसलिए वो फ्लक्चुएट होते रहता है, कभी कम भी हो सकता है कभी ज्यादा भी हो सकता है, राइट? नाउ सी व्हाट आर एक्चुअली द सर्विसेज व्हिच गिव्स यू इंपैक्ट फैक्टर, ओके, फॉर द जर्नल। सी फ्रेंड्स, साइटेशंस, एच इंडेक्स, आईटेन इंडेक्स, ये जर्नल का भी होता है, इंडिविजुअल ऑथर का भी होता है, लेकिन इंपैक्ट फैक्टर जो होता है वो केवल जर्नल के लिए ही होता है, दैट टर्म इज यूज्ड फॉर जर्नल्स ओनली, राइट? सो देयर आर सेवरल इंपैक्ट फैक्टर सर्विस प्रोवाइडर्स अवेलेबल, इंटरनेशनल इंपैक्ट फैक्टर सर्विसेस, then international services for impact factor and indexing, then ICIFI, that is, और आप देखेंगे कि महाराष्ट्र से कुछ journals publish होते हैं जिसको universal impact factor है, फिर impact factor services for international journal, then index Copernicus is there, then NAS is there, then global impact factor is there, Cosmos impact factor is there, there are so many। देखिए 2017 जो था, जब हमारे कैस के लिए, हमारे प्रमोशंस के लिए अमेंडमेंट 4 के अनुसार होते थे 2017 में, तो 2017 में और उसके पहले ये कोई भी सर्विस का इंपैक्ट फैक्टर जर्नल को है तो आपको उसका वेटेज मिलता था, लेकिन नाउ आपका केवल थॉमसन एंड रूटर और स्कोपस का इंपैक्ट फैक्टर पे ही आपको एडिशनल मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज नहीं मिलेंगे, ये चीज को आपको ख्याल में रखना है, राइट? सी दिस इज द होम पेज ऑफ इंटरनेशनल इंपैक्ट फैक्टर सर्विसेज, ओके, एंड हियर यू कैन सी द लिस्ट ऑफ जर्नल्स, ओके। नाउ देयर इज अनदर वन, इंटरनेशनल services for impact factor and indexing। देखिए इनकी authenticity क्या है वो नहीं पता, right? ये है universal impact factor, right? It is IFSIJ। Then you can see this is index Copernicus। अभी देखिए index Copernicus जो है वो impact factor ये शब्द use ही नहीं करता, वो आईसी वैल्यू देता है, मतलब उसकी खुद की एक वैल्यू देता है, जैसे IC5.2 ऐसे, तो उसको इंपैक्ट फैक्टर आप नहीं बोल सकते हो, एक पहली चीज। दूसरी चीज, जर्नल पब्लिशर्स से पैसे लेके ये इंपैक्ट फैक्टर दिया जाता है, ओके, इसमें इंडेक्स होने के लिए दे चार्ज फ्रॉम द पब्लिशर्स, राइट?
आप देखेंगे ये जो इंडेक्स कोपरनिकस है उसकी जो मास्टर लिस्ट है आप देख सकेंगे. ओके एंड हियर यू कैन सी दिस इज द जर्नल टाइटल. देन टोटल साइटेशंस 245 एंड 2019 की इसकी आईसी वैल्यू है 154.27. I see world of journals. You can also see some more over here. See, this is from library science. I have taken some. Okay. Now there is one more thing, but that is followed by agriculture sciences researchers. Okay, that is National Academy of Agricultural Sciences, NAS. ये NAS भी एक अलग system से वो जर्नल का वैल्यू ये करता है वो, लेकिन बेस जो है थॉमसन रूटर के इंपैक्ट फैक्टर का ही लेते हैं और उसमें 6 वो ऐड करते हैं. राइट, सो ये दिस इज ओनली फॉर एग्रीकल्चरल साइंसेस जर्नल्स. देन हियर यू कैन सी हाउ इट इज कैलकुलेटेड, है ना, इंपैक्ट फैक्टर नास कैसे करते हैं. तो वो थॉमसन एंड रूटर का इंपैक्ट फैक्टर लेके उसको 6 कर देते हैं और उसकी स्कोरिंग की अलग अलग पद्धत है, लेकिन हम उसके डेप्थ में नहीं जाएंगे. देर इज वन मोर इम्पैक्ट फैक्टर सर्विस, दैट इज ग्लोबल इम्पैक्ट फैक्टर. यू कैन सी ओवर हियर द होम पेज ऑफ ग्लोबल इम्पैक्ट फैक्टर. ओके एंड हियर यू कैन आल्सो सर्च बाय गिविंग द टाइटल. ओके, जैसे मैंने लाइब्रेरी कीवर्ड डाला है तो ये इतने सारे जर्नल्स जो है रिट्रीव किया उसने, ग्लोबल इम्पैक्ट फैक्टर GIF. ओके, now you can see this is one of the journal and this is the website, okay, of that particular journal. There is one more service, that is Cosmos. देखिए महाराष्ट्र से कुछ और journals है जो Cosmos में indexed है. okay, अभी आपको mail आते होंगे या messages आते होंगे कि send your manuscript to our journal. okay, it is having 6.2 impact factor and all. So आपको गलत नहीं करना है काम. So ये सब लोग जो आपको क्या कहते हैं mislead कर रहे हैं, तो उनके इसमें आना नहीं है. अपना उद्देश्य ये रखना है कि हमको थॉमसन एंड रूटर ISI इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल में पब्लिश करना है या स्कोपस डेटाबेस में पब्लिश करना है. राइट, देखिए कॉस्मोस में इंडेक्स ये सब जर्नल्स है अलग अलग विषयों के, और देखिए कॉस्मोस इम्पैक्ट फैक्टर वो दे रहा है 4.892. एंड वन मोर थिंग, आप जब भी आपके प्रमोशन के लिए CV बनाते हो या NAC पर्पज के लिए बनाते हो, तो आपको एक चीज ध्यान में रखना है, व्हेनेवर यू राइट इंपैक्ट फैक्टर तो वो कौन से सर्विस का है वो लिखना बहुत जरूरी होता है. जैसे मुझे इसको लिखना है तो मैं लिखूंगी कॉस्मोस इंपैक्ट फैक्टर CIF 4.892. ये क्लियरली आपको मेंशन करना होता है. ओके, देयर इज वन मोर इंपैक्ट फैक्टर सर्विस, दैट इज जनरल इंपैक्ट फैक्टर. ओके, there is one more, that is scientific journal impact factor, and it is indexing 19,000 journals. See, there is one blog, scholarly open access, और यहाँ पे आप देख सकते हो एक experts ने कुछ impact factor companies को bogus करार दिया है. आप यहाँ पे देख सकते हो look out for bogus impact factor companies. अभी उन्होंने ये जो सब चल रहा है ना, तो उसको एक मार्केट कहा है उन्होंने, इट इज जस्ट लाइक अ मार्केट. और उन्होंने कुछ इम्पैक्ट फैक्टर जो है ना सर्विसेज, तो उनको शॉर्टलिस्ट किया है. यहाँ पे आप देखेंगे उसमें से बहुत सारे मैंने अभी जो बताई वो उनके नाम है. जैसे एक है ग्लोबल इंस्टीट्यूट फॉर साइंटिफिक इंफॉर्मेशन जर्नल इम्पैक्ट फैक्टर. ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो दिस बोगस ऑर्गेनाइजेशन इज एन ऑब्वियस अप्रोप्रिएशन ऑफ द फॉर्मर इंस्टीट्यूट फॉर साइंटिफिक इंफॉर्मेशन. देखिए ISI, राइट, इंस्टीट्यूट फॉर साइंटिफिक इंफॉर्मेशन.
ISI, which no longer exists, and its general impact factor was taken over by Thomson and Reuters. I think this operation is based in India, but they provide no location information on their website, and their domain name information is blocked. Okay, so aap yahan pe dekh sakte ho. Just a second. So friends, they have listed the bogus impact factor services, and they have given the reasons also why it is bogus. Okay, so हम लोगों को ये सब चीजों से बचना है. Predatory journals जो है उसमें भी publication करने से हमको बचना है. अभी तक journal evaluation tools ये भी एक research matrix का भाग होता है कि अच्छा journal हम कैसे कहेंगे, उसके लिए क्या पैरामीटर्स है. ओके, सो देर आर सम टूल्स अवेलेबल. उसमें से पहले चार जो है वही हमारे लिए इम्पोर्टेंट है. राइट, देखिए, एक होता है जेसीआर जो है वो एनुअल पब्लिकेशन है थॉमसन एंड रूटर का. जो हमने वेब ऑफ साइंस देखा ना, वो डेटाबेस में जितने भी जर्नल्स इंडेक्स्ड है उसकी रैंकिंग जो है हर साल सब्जेक्ट वाइज रैंकिंग ये पर्टिकुलर रिपोर्ट देता है. इट इज पब्लिश्ड एनुअली एंड इट इज बेस्ड ऑन वेब ऑफ साइंस डेटाबेस, दैट इज साइंस साइटेशन इंडेक्स, सोशल साइंस साइटेशन इंडेक्स, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज साइटेशन इंडेक्स. राइट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट सर्विस. उसके बाद में दूसरा जो है, जिनके पास स्कोपस का सब्सक्रिप्शन है तो स्कोपस जर्नल एनालाइजर करके एक एनुअल पब्लिकेशन होता है, तो उसमें भी आपको जर्नल की रैंकिंग मिलती है. तो आपका वैल्यूएबल रिसर्च जो है वो टॉप मोस्ट जर्नल में आना चाहिए. तो इसका केयर आप सिलेक्शन ऑफ जर्नल के वक्त ही करना है, तो वो करने के लिए आपको ये टूल काम आता है. Based on Scopus database, friends, there are two services given. That is, and देखिए, जैसे आपके पास subscription है तो ही आपको JCR का access मिलेगा. आपके पास subscription है तो ही आपको Scopus journal analyzer का access मिलेगा. लेकिन based on Scopus, these two metrics, that is Schematic Journal and Country Rank, that is STR, and SNIP, Source Normalized Impact per Paper. तो ये दो चीजें जो है वो आपको free of cost available है. और UGC भी आपको ये दो चीजों की details मांगती है. Right? So हम ये चार जो है उसको detail में देखेंगे. Thomson and Reuter का JCR. Okay? अभी आप देखेंगे कि JCR रिपोर्ट इस प्रकार से पब्लिश होता है. दिस इज 2019 रिलीज ऑफ जर्नल साइटेशन रिपोर्ट्स. आप देखेंगे यहाँ पे कि उन्होंने रैंक दिया हुआ है. ओके, सी, उसके बाद में रैंक जर्नल्स इन कैटेगरी, देन इंपैक्ट फैक्टर उसका दिया है. राइट, देन हाफ लाइफ और इंडेक्सेस बाकी दिए है. लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको मिलती है. राइट, अलग अलग विषयों में उनके रैंक्स है दिए गए, तो आप इसको देख सकते हो. देखिए, ये 2018 का है, यू कैन सी वेब ऑफ साइंस का. इसमें आपको वो जैसे ये जर्नल है उसके टोटल साइटेशंस कितने हैं, देन जर्नल इंपैक्ट फैक्टर क्या है, और एक यूजिन स्कोर वो देता है, यूजिन स्कोर based on web of science database. Okay, दूसरा है Scopus analyzer. तो आप देखेंगे कि ये this is based on Scopus database. देखिए, ये इसका page है Scopus analyzer का. ये मैंने शायद आपको पहले भी बताई हूँ. आप subject wise भी journal की listing निकाल सकते हो.
And based on Scopus database, there is one more service which is available free of cost, that is Scibago journal and country rank. यह आपको जर्नल के क्वालिटी के अनुसार उसकी रैंकिंग्स आपको देती है. रिसर्च प्रोडक्टिविटी के हिसाब से पर्टिकुलर सब्जेक्ट में कौन सी कंट्री टॉप मोस्ट है वो भी आपको यहाँ से मिलता है, राइट. अभी हम यहाँ पे थोड़ा सर्च करेंगे. देखिए ये क्या डिटेल्स प्रोवाइड करता है. सपोज दिस इज वन ऑफ द जर्नल, तो वो उसका ये बता रहा है 72.576 इज द SGR वैल्यू, Scibago जर्नल रैंकिंग. उसका एच इंडेक्स इतना है, उसका टोटल डॉक्यूमेंट्स पब्लिश्ड ईयर वाइज यहाँ पे दिया है उसने, ठीक है. अभी देखिए ये डिटेल्स जो है, ये डिटेल्स आप Scibago से निकाल सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको Scibago क्या है जानना बहुत जरूरी है. तो आप यहाँ पे देखेंगे Q1, ओके. ये कैटेगरी बनाई है उन्होंने Q1, वो क्या है हम सब्सिक्वेंट स्लाइड्स में देखेंगे. तो दे आर यूजिंग ग्रीन कलर फॉर Q1, राइट. आप यहाँ पे देखेंगे, मैंने यहाँ पे सर्च किया, सोशल साइंसेस में गई, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस डाला और 2018 डाला, राइट. तो मुझे यहाँ पे इतने सारे जर्नल्स आए और उनका पूरा स्टैटिस्टिक्स उन्होंने मुझे दिया, राइट. सो आई कैन क्लेम फॉर दिस 3.476. मेरा अगर पेपर इसमें आया है तो मैं ये क्लेम करूंगी SGR, राइट. उसके बाद में आप देखेंगे कि सोशल साइंस, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस और इंडिया से कितने जर्नल्स है. तो वो बता रहा है कि 1, 2, 3 ही जर्नल्स जो है इंडिया से है, राइट. और वो भी Q2 में है, Q3 में है एंड Q4 में है, राइट. हमारे विषय के अभी देखिए, Q2 के लिए वो येलो यूज कर रहा है, Q3 के लिए वो ऑरेंज यूज कर रहा है और रेड यूज कर रहा है Q4 के लिए, राइट. अभी देखिए, दिस इज वन ऑफ द जर्नल पब्लिश्ड बाय DRDO और यहाँ पे आप देखेंगे अकॉर्डिंग टू Scopus इसका एच इंडेक्स 8 है, ठीक है. उसके बाद में आप यहाँ पे देखेंगे, यू कैन सी ओवर हियर, पूरा स्टैटिस्टिक्स उन्होंने अलग अलग एंगल से दिया हुआ है. देन दिस इज अनदर जर्नल, इसका एच इंडेक्स 9 है और ये पूरा साइटेशंस पर डॉक्यूमेंट भी दिया है उन्होंने. देखिए ईयर वाइज आपको वो पूरा देता है. अभी हम देखेंगे कि जैसे अकॉर्डिंग टू Scopus कंट्री वाइज रैंकिंग क्या है. तो अकॉर्डिंग टू Scopus सबसे फर्स्ट पोजीशन पे यूनाइटेड स्टेट्स है, फॉलोड बाय चाइना, देन यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी, जापान, फ्रांस, कनाडा, इटली एंड 9th पोजीशन पे इंडिया है. देखिए चाइना के इतने पेपर्स Scopus में है, यूनाइटेड स्टेट्स के इतने पेपर्स है और इंडिया के इतने पेपर्स है, मोर देन 16 लाख पेपर्स जो है इंडिया के. अभी उसमें साइटेबल आइटम्स कितने हैं वो आप देख सकते हो, साइटेशंस कितने मिले हैं, सेल्फ साइटेशंस उसमें कितने हैं. देखिए सेल्फ साइटेशन जो होता है ना, वो इम्पैक्ट फैक्टर कैलकुलेट करते वक्त वो नहीं मेजर करते उसको, राइट. तो सेल्फ साइटेशन जो है वो सिर्फ प्लेजरिज्म अवॉइड करने के लिए उसका यूज होता है, राइट. और देखिए इंडिया का एच इंडेक्स 570 है अकॉर्डिंग टू Scopus एज अ कंट्री. जैसे दिस इज फॉर इंडिया, इंडिया का एच इंडेक्स 570, इतने डॉक्यूमेंट साइटेशंस पर डॉक्यूमेंट 9.00 है, ओके. वैसे ही आप सब्जेक्ट के हिसाब से भी कर सकते हो. सो दिस इज फॉर इंडिया, ओके. ऑल एंड यू कैन सी ओवर हियर, दिस इज सब्जेक्ट वाइज, यू कैन सी दिस इज सब्जेक्ट वाइज. नाउ सी, मैंने जैसे सोशल साइंसेस, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस 1996 to 2018 ये लिए, तो मेरे विषय में, हेलो आता नहीं
बोलायचंय मला मी लेक्चर मध्ये प्लीज. मेरे विषय में लाइब्रेरी एंड इन्फॉर्मेशन साइंस में आप यहाँ पे कोई भी विषय सर्च कर सकते हो. यू कैन सी ओवर हियर यूनाइटेड स्टेट्स से इतने पेपर्स है. उसके बाद में यू कैन सी इंडिया इज अगेन ऑन 9th पोजिशन. ओके 3597 पेपर्स. ओके अभी जैसे ये इंडिया के बारे में हो गया. उसके बाद में आप इंडिया सोशल साइंस लिए तो आप देखेंगे सोशल साइंसेस में ये स्टैटिस्टिक्स है 138 इंडेक्स है इंडिया का. तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो कि स्कोपस में से एसटीआर एंड एसएनआईपी वैल्यू देख सकते हो. अभी मैंने आपको बताया कि क्वार्टल्स जो है Q1 Q2 Q3 Q4 तो इन्होंने क्या किया क्वालिटी के हिसाब से उन्होंने क्वार्टल्स बनाए. क्वालिटी के हिसाब से मतलब जो टॉप मोस्ट जर्नल्स है टॉप मोस्ट ओके कोई भी विषय के मतलब 100% जर्नल्स है उसमें से 1% टू 25% जर्नल्स जो है वो Q1 में आते हैं. 26% टू 50% जर्नल्स जो है वो Q2 में आते हैं. 50 टू 75% में जो जर्नल्स आ रहे हैं उनका ग्रुप है Q3 और 75% से 100 वाले जो जर्नल्स है वो आते हैं Q4 में. राइट तो अगर आपका पेपर Q1 में है स्कोपस के तो आपको वेटेज दिया जाएगा कि आपने टॉप मोस्ट जर्नल में पेपर पब्लिश किया है और आपका एकेडमिक मेरिट जो है वो हाई हो जाएगा. राइट सी दे आर फॉलोइंग सम फॉर्मूला टू रैंक द जर्नल्स. राइट तो उसके डिटेल में हमने जाए. हेलो हेलो एवरीथिंग इज ओके. यस मैम यू कैन कंटिन्यू. ओके ओके सो स्कोपस इज ऑल्सो giving you one more indicator that is source normalized impact per paper. ओके और उनका भी कैलकुलेट करने का जो है वो तरीका अलग है. नाउ देर आर सो मेनी जर्नल इवेल्युएशन टूल्स जैसे ABDC है देन साइटेशन इंडेक्सेस है देन आप देख सकते एरी देन ऑस्ट्रेलियन पब्लिक अफेयर इंफॉर्मेशन सर्विस MLA डायरेक्टरी. अभी देखिए बुक का इम्पैक्ट कैसे मेजर करते हैं. तो बुक का इम्पैक्ट मेजर करने के लिए भी आप गूगल स्कॉलर गूगल बुक्स एंड ई बुक लाइब्रेरी का इस्तेमाल कर सकते हो. मतलब साइटेशंस विद इन बुक्स का भी एक मेट्रिक होता है. ओके देर आर सम बुक रिव्यू डेटाबेसेस आल्सो. बुक रिव्यूज के डेटाबेसेस अगर आप देखेंगे तो फैक्टिवा इज देयर गूगल बुक्स इज देयर जेस्टर इज देयर देन प्रोक्वेस्ट वेब ऑफ साइंस स्कोपस दीज आर available. Okay, these are book review databases. Then individual के लिए जैसे हम मैं author हूँ तो individual के लिए research impact measure करने के कुछ tools है जैसे Google Scholar मैंने आपको बताया उसमें my citation service is there. Then there is one publish or perish open source software is there. Then Scholarometer is there. Then आपको सबको पता है कि वेब ऑफ साइंस में आप इंडिविजुअल आपको ऑथर वाइज सर्च कर सकते हो. स्कोपस में भी ऑथर वाइज सर्च करके आप आपका जो है इंडिविजुअल साइटेशंस जो है वो आप देख सकते हो. देन एच इंडेक्स प्रेडिक्शन करके एक सर्विस है. एंड नाउ रिसेंटली अभी देखिए सब डिजिटल होते जा रहा है तो एक नया मेट्रिक्स आया है दैट इज अल्ट मेट्रिक्स. राइट अभी ये जो एच इंडेक्स है ये एच इंडेक्स कैसे कैलकुलेट करना मैंने आपको बताया. एच इंडेक्स मतलब ऑथर लेवल मेट्रिक होता है ये और आपके पेपर्स को इंडिविजुअली कितने साइटेशंस मिले हैं उसके ऊपर और आपके नंबर ऑफ पेपर्स कितने हैं उसके ऊपर एच इंडेक्स कैलकुलेट किया जाता है. देर आर सम अल्टरनेटिव इंडाइसेस ऑल्सो. यू कैन सी एम इंडेक्स इज देयर. ओके जैसे
एम इंडेक्स में क्या किया जाता है कि टू अकाउंट फॉर द लेंथ ऑफ अ रिसर्चर्स करियर द एच इंडेक्स कैन बी डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ इयर्स द रिसर्चर हैज बीन एक्टिव. ओके, देन इंडिविजुअल एच इंडेक्स होता है. देन जैसे मल्टी ऑथर्ड पेपर है तो उसमें भी रिविजन होता है. ओके, जैसे ये जो इंडिविजुअल एच इंडेक्स होता है वो किस लिए होता है, टू अकाउंट फॉर मल्टी ऑथर्ड जर्नल आर्टिकल्स. एंड एच इंडेक्स कैन बी डिवाइडेड बाय द मीन नंबर ऑफ को ऑथर्स फॉर ऑल आर्टिकल्स और द नंबर ऑफ साइटेशंस फॉर ईच आर्टिकल कैन बी डिवाइडेड बाय द नंबर ऑफ को ऑथर्स फॉर ईच आर्टिकल. देन यूनिवर्सल एच इंडेक्स होता है. ओके, देन जी इंडेक्स भी होता है. ओके, जैसे After a journal article has received a sufficient number of citations allowing it to be included in a researcher's H index, additional citations जो होते हैं वो irrelevant होते हैं. जैसे मैंने वो table आपको बताया था previous slide में कि 10 paper थे मेरे और 10 paper को अगर सभी को 10 या किसी एक पेपर को 50 साइटेशंस भी आ सकते हैं तो 10 ही रिक्वायर्ड है एच इंडेक्स मैक्सिमाइज करने के लिए. तो ऊपर के जो साइटेशंस है वो वेस्ट हो जाते हैं, राइट. तो इसके लिए उन्होंने एक दूसरी इंडेक्स दिए, दैट इज जी इंडेक्स. ओके, अभी देखिए ये जो सर्विसेस है उसमें पेड सर्विसेज कौन सी है तो हम देखेंगे. जैसे गूगल स्कॉलर जो है इट इज फ्री सर्विस. पब्लिश और पेरिश इज सॉफ्टवेयर, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, इट इज आल्सो फ्री. स्कॉलरोमीटर ये एक फ्री वेब ब्राउजर है. देन वेब ऑफ साइंस इज देयर, ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड है और स्कोपस भी इट नीड्स सब्सक्रिप्शन. ठीक है, एंड एच इंडेक्स प्रेडिक्शन जो है दैट इज फ्री ऑनलाइन टूल. ठीक है, एंड अल्टमेट्रिक्स जो है इट इज नॉन ट्रेडिशनल मेट्रिक्स. नाउ आप अगर एक्टिव रिसर्चर हो तो आपके प्रोफाइल्स आपको रजिस्टर करना अत्यंत आवश्यक होता है रिसर्च वर्ल्ड में. ठीक है, तो इसके लिए कौन से डेटाबेसेस है रिसर्चर्स प्रोफाइल के लिए, एक है सॉक्रेटिस, दूसरा है विद्वान, देन थॉमसन एंड रूटर में आपके पेपर्स है तो आप उसका रिसर्चर आईडी जो है उसके लिए रजिस्टर कर सकते हो. देन माय साइटेशंस गूगल स्कॉलर में तो आपने करना ही है. देन स्कोपस ऑथर आइडेंटिफायर में भी आप कर सकते हो. एंड ओपन रिसर्चर एंड कंट्रीब्यूटर आईडी, उसको ऑर्किड कहते हैं, ऑर्किड, वो नंबर भी आपका मिल जाता है. तो ये सब चीजें आपको यहाँ आपके प्रोफाइल्स आपको देने हैं मैक्सिमम विजिबिलिटी के लिए. ठीक है, देखिए ये जो है विद्वान, दिस इज अ डेटाबेस, इट इज द MHRD प्रोजेक्ट. और इसमें क्या मिलता है आपको, तो एक्सपर्ट्स के प्रोफाइल्स आपको यहाँ पे मिलते हैं और ये UGC का इन्फ्लिपनेट जो है वो इसको मेंटेन करता है. और इसका रीसेंट कवरेज आप देख सकते हो, 54,112 एक्सपर्ट्स के प्रोफाइल्स इसमें आपको मिलेंगे. आप खुद बीइंग अ टीचर यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो. सी रजिस्टर बटन इज गिवन ओवर हियर. देन यू कैन सी ये सब्जेक्ट कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ पे देख सकते हो. सपोज आपको एग्रीकल्चर के लिए कोई स्पीकर चाहिए, यू कैन गो टू द थ्रू द प्रोफाइल्स ऑफ द अदर एक्सपर्ट्स हु आर रजिस्टर्ड ओवर हियर. ओके, जैसे आप यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट वाइज दिया हुआ है ना. जैसे आपको फिजिकल साइंसेस का चाहिए तो इतने सारे लोगों ने रजिस्टर करके रखे हैं उनके प्रोफाइल्स. जैसे मैं मेरे विषय में देखूंगी तो देखिए ये इन्फ्लिपनेट के एक्स डायरेक्टर है डॉक्टर जगदीश अरोरा, उनका प्रोफाइल देखना है तो यू कैन गो वहीं. और उनका एक्सपर्ट आईडी है 1, तो वो जहां पे भी अपना सीवी भेजेंगे तो वो वहां पे लिखेंगे विद्वान एक्सपर्ट आईडी 1. ओके, तो
यहाँ से लोगों को उनका पूरा कंट्रीब्यूशन जो है वो पता चल जाता है। ओके देखिए यहाँ पे मैंने कुछ फिल्टर्स लगा के कुछ और लाइब्रेरी साइंस के एक्सपर्ट्स के नाम ढूंढ के निकाली हूँ, आप देख सकते हो। ओके ये है खेरडे सर का, ये अमरावती यूनिवर्सिटी के लाइब्रेरियन है। ओके जैसे आप उनको क्लिक करेंगे तो उनका प्रोफाइल जो है वो आपके सामने आ जाता है, उनके कॉन्टेक्ट डिटेल्स। ये मेरी कलीग है, उसका आईडी है 68207 और आप देख सकते हो कि उसके पब्लिकेशंस किस प्रकार से यहाँ पे दिखाए हैं, राइट। फिर ये हो गया आपका पहला वाला विद्वान डेटाबेस। फिर स्कोपस ऑथर आइडेंटिफायर का मैंने आपको दिखाया था, इसमें अगर आप क्रिएट अकाउंट करके आप अगर जाते हो और आपकी पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देते हो, ओके तो आपको वो अच्छे से सर्च करके आपको आगे लेके जाता है। देन रिसर्चर आईडी ऑफ वेब ऑफ साइंस, तो इसमें भी आप बहुत सिंपल वे है, यहाँ पे आप यहाँ पे जाइए और इन्होंने जैसे जैसे कहा है वैसे वैसे इसमें एंटर करते जाइए। देखिए मैंने इसमें रजिस्टर किया है खुद को और मेरा रिसर्च आईडी है ये D3932 2015, यानी 2015 में ही मैंने यहाँ पर किया हुआ है, राइट। उसके बाद में यू कैन सी ऑर्किड, ऑर्किड ये जो है उसका भी रिसर्च आईडी जो है वो आपके पास में होना चाहिए और इसमें सिंपल स्टेप्स है तीन जिसमें आप रजिस्टर कर सकते हो। जैसे आप आपका ऑर्किड उसका ऑथर आइडेंटिफायर नंबर्स जो है वो अगर आपने लोगों को शेयर किए तो आपका रिसर्च उन तक पहुंच जाता है, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया और मुझे ऑर्किड आईडी मिला है, राइट। ऑर्किड आईडी जैसे बायोग्राफी मुझे देना पड़ता है, सब टाइप करना पड़ता है, टाइप करने के बाद में वो आईडी आपको मिलता है। नाउ फ्रेंड्स आई एम कमिंग टू अ वेरी इंटरेस्टिंग पार्ट ऑफ दिस रिसर्च मैट्रिक्स बिकॉज टुडे वी आर लिविंग इन डिजिटल एरा, तो हमारे जो ट्रेडिशनल मेजर्स है क्वालिटी मेजर करने के उसमें थोड़ा सा बदलाव अभी आया है एंड दैट इज अल्टमेट्रिक्स। ओके ये जो अल्टमेट्रिक्स है आप यहाँ पे देख सकते हो, इट वॉज कॉइंड बाय जेसन प्रिम अ डॉक्टरल स्टूडेंट इन इंफॉर्मेशन साइंस एट यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना इन 2010, राइट। अल्टमेट्रिक्स इज द क्रिएशन and study of new metrics based on the social web for analyzing and informing scholarship. देखिए social media पे जो research है, right? उसके लिए कुछ metrics उन्होंने बनाए हैं, that is altmetrics. See, altmetrics जो है, it is a term to describe web-based metrics for the impact of publication and other scholarly material by using data from social media platforms like Twitter, Facebook, Google Plus, blogs, Mendeley, Wikipedia, YouTube, etc. Okay? और यहाँ पे जो है article level metric जो है वो आपको मिलता है, right? थोड़ा आगे चलते हैं। देखिए ये अल्टमेट्रिक्स जो है वो डेटा कहाँ से कलेक्ट करता है, वो डेटा कलेक्ट करता है ट्विटर से, फेसबुक से, गूगल प्लस, पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वहां से, देन मेनस्ट्रीम मीडिया, ब्लॉग्स, मेंडले, देन साइट यू लाइक पॉपियर, पब्लॉन्स, रेडिट, विकिपीडिया, देन यू कैन सी स्टॉक एक्सचेंज के भी है, देन रिव्यूज ऑन F1000 एंड YouTube. सो ये सब जो सोर्सेस है सोशल मीडिया वहां से अल्टमेट्रिक्स का डेटा आता है। देखिए अल्टमेट्रिक्स आपको क्या देता है, जैसे हाउ मेनी टाइम्स वॉज इट डाउनलोडेड, देन हु इज रीडिंग माई वर्क, है ना, मतलब मेरा काम कौन पढ़ रहा है दुनिया भर में, राइट।
उसके लिए जैसे मेंडेली टूल है, देन बुक मार्किंग साइट्स है, ये सबको वो इंडेक्स करता है. देन वॉज इट कवर्ड बाय एनी न्यूज एजेंसीज, राइट? देन आर अदर रिसर्चर्स कमेंटिंग ऑन इट, कितने कमेंट्स आए. देन हाउ मेनी टाइम्स वॉज इट शेयर, कितने लोगों ने उसको फेसबुक पे शेयर किया, ट्विटर पे शेयर किया. देन विच कंट्रीज आर लुकिंग एट माई रिसर्च. तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के आंसर जो है वो आपको अल्टमेट्रिक्स देता है, राइट? अभी ये टूल्स कौन से है, तो देर इज वन वेबसाइट दैट इज altmetric.com, देन ourresearch.org, देन प्लम एक्स मेट्रिक्स, देन रीडर मीटर इज देयर, देन प्लॉस आर्टिकल इज देयर, देन यू कैन सी पब्लिश और पेरिश, देन साइंस कार्ड, पेपर क्रिटिक एंड क्राउडोमीटर. तो ये पूरे जो टूल्स है, दिस टूल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सी दिस इज एक्चुअली द साइट अल्टमेट्रिक, एंड हियर यू कैन सी केस स्टडीज ऑल्सो यू कैन सी ओवर हियर. देन यू कैन सी फॉर पब्लिशर्स, फॉर इंस्टीट्यूशंस, फॉर रिसर्चर्स, फॉर फंडर्स एंड फॉर R&D, है ना? तो फॉर रिसर्चर्स को हम क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा इसके बारे में, यूजिंग अल्टमेट्रिक्स, देन टूल्स ऑफ अल्टमेट्रिक. तो ये सब लिंक्स में से आपको ये जो नया मेट्रिक सिस्टम है वो पता चलेगा. देखिए ये भी कौन से सोर्सेस में से आपको देता है ये सब अल्टमेट्रिक्स. जैसे पब्लिक पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स होते हैं तो उसमें जो रेफरेंसेस दिए हैं उसमें आपका रेफरेंस है क्या, ठीक है ना? आपके पेपर का, आपका नाम का रेफरेंस है क्या, वो ढूंढता है. देन मेनस्ट्रीम मीडिया जो है, हाई प्रोफाइल कवरेज फ्रॉम ओवर 2000 आउटलेट्स अराउंड द वर्ल्ड, मेनस्ट्रीम मीडिया. ओके, देन यू कैन सी ऑनलाइन रेफरेंस मैनेजर्स, जैसे मेंडले है, मेंडले ऑनलाइन रेफरेंस टूल है, राइट? जो आपको साइटेशंस के लिए यूज होता है. देन यू कैन सी पोस्ट पब्लिकेशन पीयर रिव्यू प्लेटफॉर्म्स. जैसे पोस्ट पब्लिकेशन पीयर रिव्यू प्लेटफॉर्म्स के उदाहरण है पब्लॉन्स एंड पब पीयर्स, राइट? देन विकिपीडिया आप सबको पता है, तो विकिपीडिया का जो इंग्लिश वर्शन है उसको वो कवर करता है अल्टमेट्रिक. देन ओपन सिलेबस प्रोजेक्ट, ठीक है ना? जैसे देखिए इट मतलब डिस्प्लेड ऑन द डिटेल्ड पेजेस ऑफ इंडिविजुअल बुक्स टू शोकेस देयर वेयर दिस टाइटल्स अपीयर. तो ये सिलेबस को कवर कर रहा है ओवर 4000 इंस्टीट्यूशंस को, राइट, अराउंड द वर्ल्ड. मतलब वहां पे आपका किताब या आपका आर्टिकल सिलेबस के लिए सपोर्ट कर रहा है क्या, किसी के सिलेबस में उसका रेफरेंस दिया गया है क्या, तो वो 4000 इंस्टीट्यूशंस के पेजेस को, सिलेबस को ये करता है, इंडेक्स करता है. एंड इट इज ऑल्सो यूजिंग डाटा फ्रॉम IIFI क्लेम्स. ओके, मतलब इसमें क्या करता है, वो पेटेंट डेटाबेसेस को ट्रैक करता है और वहां से पेटेंट्स में कोई रेफरेंसेस है क्या, तो वो सब रेफरेंसेस को वो कलेक्ट करता है. इवन द इंडिविजुअल ब्लॉग्स आर आल्सो सर्च्ड बाय altmetric.com. देन द सिस्टम स्कैन्स अ मैन्युअली क्यूरेटेड लिस्ट ऑफ ओवर 9000 एकेडमिक एंड नॉन एकेडमिक ब्लॉग्स एवरी डे. ओके, देन ये जो पर्टिकुलर altmetric.com है तो वो कहते हैं कि वी प्रोवाइड डायमेंशंस साइटेशंस डेटा इन द एक्सप्लोरर फॉर पब्लिशर्स, एक्सप्लोरर फॉर इंस्टीट्यूशंस एंड ऑन डिटेल्स पेजेस फॉर आउटपुट्स दैट हैव रिसीव्ड अटेंशन. ओके, यहाँ पर देखिए वेब ऑफ साइंस का भी जिक्र उन्होंने, साइटेशन इंफॉर्मेशन वेब ऑफ साइंस की भी वो लेता है. देन रिसर्च हाइलाइट्स, देन सोशल मीडिया लाइक फेसबुक, राइट, देन ट्विटर, LinkedIn, Google Plus, Sinvibo, Pinterest,
है, तो मल्टीमीडिया एंड अदर प्लेटफॉर्म्स में यूट्यूब भी है, रेडिट, देन क्वेश्चन आंसर, स्टैक ओवरफ्लो, तो ये सब जो है उनका डेटाबेस बना हुआ है। और यहाँ पे अगर कुछ साइटेशंस है या अल्टमेट्रिक्स है कि आपका पेपर कितने लोगों ने देखा, कितने लोगों ने सेव करके रखा, कितने लोगों ने डाउनलोड किया, है ना, कितने लोगों ने साइट किया, वो सब इंफॉर्मेशन जो है वो आपको देता है। देखिए अल्टमेट्रिक हो गई एक दूसरी चीज है, दैट इज अवर रिसर्च, वो भी आप देख सकते हो। देन देयर इज वन मोर, दैट इज प्लम, प्लम एनालिटिक्स मेंटेन करता है, प्लमेक्स मैट्रिक्स। ओके, ये प्लमेक्स मैट्रिक्स क्या करता है कि साइटेशंस बताता है, यूसेज बताता है उसका, ओके, देन कैप्चर्स बताता है, एंड आप देखेंगे हर एक के लिए उन्होंने अलग अलग दिया है। जैसे साइटेशंस है, so this is a category that contains both traditional citation indexes such as Scopus as well as citations that help indicate societal impact such as clinical policy citations, okay, isme alag alag citation indexes, patent citations, clinical citations, then usage mein jaise kitna usage hua hai aapke research ka, to wo number of clicks kitne hue, download kitne hue, view kitne hue, hai na, वीडियो है तो कितनी बार प्ले हुआ, वीडियो कितना देर तक वीडियो प्ले हुआ, तो वो सब स्टैटिस्टिक्स देता है। देन कैप्चर्स में इंडिकेट्स दैट समवन वांट्स टू कम बैक टू द वर्क, कैप्चर्स कैन बी एन लीडिंग इंडिकेटर ऑफ फ्यूचर साइटेशंस, जैसे बुक मार्क्स है, मतलब कोई एक बार देखा फिर से उसी साइट पे आ रहा है, राइट, देन कोड फोर्क्स, देन फेवरेट्स, रीडर्स, वॉचेस, ये सब चीजें, फिर मेंशंस होता है, जैसे ब्लॉग पोस्ट्स, कमेंट्स, रिव्यूज, विकिपीडिया रेफरेंसेस, न्यूज मीडिया, और सोशल मीडिया, सोशल मीडिया पे जैसे शेयर्स, लाइक्स, कमेंट्स, ट्वीट्स, तो ये सब चीजें जो है वो मेजर करता है। देन देयर इज वन मोर सर्विस, दैट इज रीडर मीटर, ओके, क्राउड सोर्सिंग रिसर्च इम्पैक्ट। देन देयर इज वन सर्विस दैट इज असेसमेंट ऑफ इम्पैक्ट विद आर्टिकल लेवल मैट्रिक्स, ओके, देन प्लॉस इज देयर आर्टिकल लेवल मैट्रिक्स, ओके। देखिए प्लॉस जो है उसमें COVID-19 कीवर्ड दिया, तो COVID-19 के कुछ पेपर्स यहाँ पे आए हैं, यू कैन सी, ओके, ये तीन पेपर्स जो है COVID-19 के हैं, और आप यहाँ पे देख सकते हो कि वो दे रहा है कि प्लॉस व्यूज ये पेपर को इतने हैं, PDF डाउनलोड इतने हैं, XML डाउनलोड इतने हैं, और टोटल यूसेज इतना है। ट्विटर पे 14 लोगों ने क्रॉस रेफरेंस किया है उसको, राइट, सो इस प्रकार से भी आपको मैट्रिक्स अभी मिलते हैं। देयर इज पब्लिश और पेरिश, दिस इज ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, यू कैन ऑल्सो यूज दिस फॉर गेटिंग दिस अल्ट मैट्रिक्स। देन साइंस कार्ड इज ऑल्सो देयर, यू कैन सी दिस इज साइंस कार्ड, ट्विटर, सर्च ट्विटर, देन पेपर क्रिटिक is also there, okay, then there is one more, that is crowdometer. So friends, this is actually the journey from citations to altmetrics, okay, so we have to remember certain things, that is in conclusion, dekhiye mera aisa kehna hai ki aap ko paper likhna hai, आपका रिसर्च बहुत अच्छा है, तो एक साल में 10 पेपर लिखने के बजाय एक ही पेपर ऐसा लिखो जो हाई इंपैक्ट जर्नल में पब्लिश हो, उससे आपको एकेडमिक वेटेज भी मिलेगा, और जो आपके पब्लिकेशन एथिक्स में बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व हुई है अभी, एकेडमिक इंटीग्रिटी, तो वो इंटीग्रिटी भी जो है वो बनी रहेगी, राइट,
So that is actually the message. And go for UGC care list, then Scopus Index journals and Thomson and Reuter. Okay, these three sources are recognized by UGC. Okay, and avoid fake impact factors. आपके पेपर जर्नल को इम्पैक्ट फैक्टर नहीं रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन फेक इम्पैक्ट फैक्टर अगर है तो आप मुसीबत में आ सकते हो, राइट? उसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिल सकते हैं. सो गो फॉर यूजीसी केयर लिस्ट एंड फॉर सिलेक्शन ऑफ एनी जर्नल फॉर पब्लिकेशन. सो फ्रेंड्स, आई वुड लाइक टू कंक्लूड ओवर हियर. And I think there will be a lot many questions in your mind. So we will take that session now, right? I'm just screen share stop karti hai. Yes. Good afternoon, ma'am. It was a fantastic session, I would say, with so much of information, and the chat boxes on Zoom are full of praises and appreciation for you. Though I would say that we would take a little more time to really thoroughly have the information on our tips, like the way you are having it on your tips, like. Ma'am, my colleagues, Dr. Shreema Banerjee, yes, and Dr. Archana Kadgari, have been monitoring the Zoom chat box as well as the WhatsApp chat box. I would request my colleagues, Dr. Shreema Banerjee, to post the queries that have been posted by our participants for you. So over to you, Dr. Banerjee. Thank you, Dr. Borkar. Mangala ma'am, what to tell you? I mean to say, you have given so much of information that we have really got a wonderful resource person to enrich our knowledge, ma'am. There were so many queries even in our minds whenever our librarian Manisha is there. We used to approach her. I mean to say, at my level, I used to tell her, Manisha, how can I increase this citation? Because the numbers are not more. She used to help us in at her level. Today, you have given a very broader outlook to it, ma'am. Thank you so much. Ma'am, there is one question that has come up by the participants. How do we publish our research papers in scholarly journals? If you can kindly throw some light, ma'am. Yes. See, friend, aapko scholarly journal ka selection karna hai, toh selection tools I have told you. Right? Lekin how to write a paper, that itself will take another session. Achha paper kaise likhna hai, scholarly paper kaise likhna hai, uske liye one more session will be required. Today I have given you the tips how to select scholarly journal for publishing the paper. Right? Kyunki wo utna main abhi nahi bol sakti na. Time doesn't permit me. Thank you, ma'am. Yeah. Thank you so how to much. Write scholarly paper. Ma'am, I just wanted to know, because this Indian, that's a query from my side about the Indian citation index that you said. Ma'am, how do we upload over there? Means how to go into access? You have given a clear cut idea, but I just wanted to know Google citation. I had registered and I have gone through it. How to go about Indian citation index, ma'am? Ma'am, it is a citation database for India, Indian journals. Okay. And as it is subscription based, you okay. should fill the form and get okay. registered to that particular database. And they will give you the online access through username password. Okay, then you can access the journals which are indexed in ICI. Okay. It needs subscription and that formality aapko karna padega, jo bhi unka fees hai, annual fees, that you will have to pay. Then only the access will be open for you. Yeah. Okay, thank you, ma'am. Thank you so much. Participants, if there are any questions, you are kindly requested to put it in the chat box. The chat box is enabled for you all to put your questions.
Meanwhile, I shall request my colleague, Dr. Archana Katkari. There are some questions which have come on the WhatsApp group also. So over to you, Dr. Katkari. Thank you, Usha ma'am. A very good afternoon, Dr. Mangla ma'am. It was indeed an excellent session with such enriching information about the way we can publish our papers and the journals and all. Definitely, there is a lot of praise on the WhatsApp group also for the session conducted. Ma'am, there is one question which we have from the participant. They would like to know whether the NLIST covers the UGC CARE listed journals. Yeah. Nice question it is. See, NLIST, actually it is a small package of resources given by UGC to the colleges. Right? So there are some journals which are listed in UGC CARE. These are available there in NLIST also. Not all, but there are some journals. Some journals definitely are there. UGC CARE listed journals. Okay, ma'am. Okay. Thank you very much. Over to you, Ucha, ma'am. Dr. Katkari. There is one more question. Yeah, just now I saw. Yeah. Thank you, Ucha. Yeah, ma'am. Dr. Mangla, ma'am. There is this question. Yes. How to keep a track of UGC CARE listed journals? Because there are always changes. Yes, that is a problem. Actually, previously the name was UGC approved journals, right? तो उसमें क्या हुआ एक्चुअली यूजीसी अप्रूव जर्नल्स में जो स्क्रूटनी होता था वो कुछ 9 पॉइंट्स के बेस पे होता था और उसमें कुछ प्रीडेटरी जर्नल्स भी आ गए थे राइट प्रीडेटरी जर्नल्स भी उसमें लिस्टेड थे तो उसको और ज्यादा क्वालिटेटिव बनाने के लिए यूजीसी केयर आया राइट अभी यूजीसी केयर आया तो आपको सिर्फ एक ही काम करना है कि आज अगर वो है यूजीसी केयर में बिफोर सिलेक्टिंग अ जर्नल आज का आपका यूजीसी केयर में कौन से जर्नल्स है उसको आपको देख के उसके प्रूफ्स जो है वो निकाल के रखना है उसके प्रूफ्स जो है निकाल के रखना है देन यू शुड गो फॉर सेंडिंग द पेपर टू दोज जर्नल्स ठीक है उसके डिटेल्स जो है उसका एक पेज आता है यूजीसी का तो वो पेज जो है आपको निकाल के रखना है फॉर योर फ्यूचर प्रोसीडिंग्स लेकिन क्या है मैं आपको एक चीज बताऊं कि इनका टोटली कंटिन्यूअस स्क्रीनिंग चल रहा है देखिए मैं आपको एक चीज बताती हूँ आई वुड लाइक टू टेल यू वन थिंग देखिए कुछ कॉलेजेस दे कंडक्ट और ऑर्गेनाइज सेमिनार्स ओके और वो सेमिनार्स को ज्यादा से ज्यादा लोग आए करके वो एक जर्नल जो यूजीसी में लिस्टेड है ठीक है तो उससे कांटेक्ट करते हैं पर पेपर उनको पे करते हैं पब्लिशर को और पब्लिशर एक स्पेशल थीमेटिक इशू जो है वो निकालता है राइट अभी यहाँ पे क्या होता है यहाँ पे पीयर रिव्यू प्रोसेस नहीं होती पीयर रिव्यू प्रोसेस होना चाहिए ओनली सिलेक्टेड पेपर जो है वो उन्हीं को जर्नल पब्लिश करना चाहिए लेकिन एक मतलब जो गलत प्रैक्टिस है वो प्रैक्टिस ऐसी है कि जितने भी पेपर्स आते हैं हम वो जर्नल को दे देते हैं और बंदा छाप देता है क्योंकि पर पेपर ही इज गेटिंग 600, 700, 1000 रुपीज राइट तो वो बिजनेस बन जाता है और ऐसे जो माल प्रैक्टिसेस चल रही है तो उसके ऊपर कंटिन्यूअस वॉच है यूजीसी केयर का जो कमिटी बनी है उनका कंटिन्यूअस वॉच है उनके ऊपर में और जैसे ही उनको पाया जाता है उसको निकाल देते हैं मैं आपको एक चीज बताती हूँ हमारे नागपुर में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी और उन्होंने भी जो ऑर्गेनाइजर है उन्होंने भी वही किया था कि अवर हेरिटेज करके एक जर्नल है इंटरडिसिप्लिनरी जर्नल जो यूजीसी केयर लिस्ट में था
राइट तो उसको सब पेपर जितने भी मतलब हमारे पास में तक 50-60 पेपर है 50-60 पेपर उन्होंने क्या किया ऑनलाइन पब्लिश कर दिए और उसके डिटेल्स पूरे सर्टिफिकेट सबको भेज दिए कि अवर हेरिटेज में ये पेज पे आपका ये आ गया है ठीक है। जैसे दो कॉन्फ्रेंस ने हमारे सिटी के ऐसे किए तो मेरा एक ऑब्जर्वेशन था कि यूजीसी केयर लिस्ट ने उनको निकाल दिया तो एक्चुअली यूजीसी केयर कमिटी जो है वो कमिटी क्या कर रही है कि जर्नल्स का जो ये है क्वालिटी है उसको मेंटेन करने की कोशिश कर रही है तो ये लिस्ट फ्लक्चुएट होते ही रहेगी। जस्ट अगर आपको लगता है तो आप पहले से उसके डिटेल्स ले लो कि ये तारीख में वो यूजीसी केयर लिस्ट में था इसलिए हमने उसको पेपर भेजा था तो वो रिकॉर्ड अगर रहेगा तो आपको एपीआई में मार्क्स मिलेंगे। मैम इन कनेक्शन विद दिस ओनली सो यूजीसी अप्रूव जर्नल्स के जो नंबर है पहले के तो अभी उनको कोई वैल्यू नहीं रहेगी? नहीं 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 अगर उस वक्त में आपके पास में प्रूफ है कि वो यूजीसी लिस्टेड है या तो आपको मार्क्स मिलेंगे उसके लेकिन प्रेजेंट इसमें उनको कोई वैल्यू नहीं रहेगी। आज नहीं भी है तो भी वो जो है उसको रहेगी वैल्यू लेकिन अगर आपका असेसमेंट पीरियड जो है वो ओवरलैपिंग पीरियड अगर आता है तो इम्पैक्ट फैक्टर जो है उसमें आपको नहीं मिलेगा बेनिफिट जो एक्स्ट्रा मार्क्स मिलते ना। जैसे देखिए कॉलेज में अभी प्रोफेसर की पोस्ट दी गई है प्रोफेसर के लिए आपका कितने 10 पेपर्स जो चाहिए आपको राइट 110 मार्क्स चाहिए तो ये सब चीजों के लिए क्या है कि उस वक्त वो था ना तो उसके मार्क्स दे रहे हैं राइट फिर जिस दिन से दूसरा आया यूजीसी केयर उस दिन से जैसे देखिए यूजीसी अप्रूव्ड लिस्ट ये शब्द 2017 तक कहीं नहीं था तो उनके प्रीवियस के पब्लिकेशंस को वैल्यू नहीं रहेगी क्या? ये तो 2017 में इंट्रोड्यूस हुआ ना यूजीसी का राइट तो फिर बाकी का रिसर्च वेस्ट गया क्या? ऐसा नहीं है उसको भी रहेगा वैल्यू रहेगा। ओके मैम वन मोर क्वेश्चन ऑन व्हाट्सएप there are many journals which have high impact factor of 7.8 and but are not listed in UGC care list are they fake? देखिए मैं आपको बताती हूँ impact factor कौन से service का है जैसे मैंने बहुत सारी services बताई Is it the impact factor of Thomson and Reuter? Thomson and Reuter का है तो वो इंडेक्स्ड रहेगा ही यूजीसी केयर लिस्ट में राइट क्योंकि Thomson and Reuter और स्कोपस ये दोनों जो इंडेक्स कर रहे जर्नल्स उसको सबको यूजीसी केयर ने मान्यता दी है राइट तो आपका हाई इंपैक्ट फैक्टर जर्नल उसको जो 7.5 इंपैक्ट फैक्टर है वो किसी दूसरे सर्विस का होगा जिसको यूजीसी मान्य नहीं कर रही है अभी राइट तो वो यूजीसी केयर लिस्ट में कैसे आएगा? अगर आएगा तो ग्रुप वन में आएगा ग्रुप वन में अगर आता है ना तो आपको यूजीसी केयर लिस्ट का बेनिफिट मिलेगा लेकिन इंपैक्ट फैक्टर का बेनिफिट नहीं मिलेगा। ओके मैम got the point na yes ma'am yes ma'am there is one last question in whatsapp ma'am can you elaborate on h index which one h index h index yes h index ka main bata du yes dekhiye aapke ye 5 paper hai theek hai 5 पेपर है ये जो पर्टिकुलर पेपर है उसको 5 साइटेशन है ये जो पर्टिकुलर पेपर है इसको 4 साइटेशंस मिले हैं ये पर्टिकुलर पेपर जो है उसको 5 साइटेशन मिले हैं ये जो पर्टिकुलर पेपर है उसको 7 मिले हैं ये पेपर को 10 मिले ठीक है
तो मेरे एटलीस्ट 4 पेपर्स इंडिविजुअली 4 से ज्यादा बार साइट हुए, राइट? मतलब इंडिविजुअली मैं आपको फिर से दिखा दूं क्या वो प्रेजेंटेशन का? शैल आई शेयर द स्क्रीन अगेन? यस मैम, यस, जस्ट अ सेक. यस मैम. ओके, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मेरे 10 पेपर पब्लिश हुए हैं, ये पेपर को 20 साइटेशंस मिले, दूसरे पेपर को 18 मिले, तीसरे पेपर को 15, देन चौथे को 13, पांचवे को 10, छठवे को 9 मिले, लेकिन सातवें को 8 मिले, ठीक है? लेकिन आठवें पेपर को 2 ही साइटेशन है, 9th पेपर को 0 है, और 10th पेपर जो है उसको भी 0 साइटेशन है. तो यहाँ पे हुआ क्या है कि मेरे 7 पेपर एटलीस्ट 7 टाइम्स और मोर देन 7 टाइम्स साइटेशन मिले हैं, साइट हुए हैं, इसीलिए मेरा एच इंडेक्स जो है 7 है. अभी मेरा एच इंडेक्स बढ़ेगा कैसे, 8 कैसे होगा, जब यहाँ पे 8 या 8 से ज्यादा बार साइटेशन आएंगे तब मेरा एच इंडेक्स क्या बनेगा? देखिए, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, जैसे यहाँ पे मुझे 9 साइटेशंस है, अभी मेरे एटलीस्ट 8 पेपर्स हैव बीन इंडिविजुअली साइटेड फॉर 8 टाइम्स एंड मोर देन 8 टाइम्स, इसलिए मेरा एच इंडेक्स बढ़ गया यहाँ पे 8, राइट? मेरा 9 कैसे बढ़ेगा एच इंडेक्स, जब मेरे 9 पेपर्स को 9 या 9 से ज्यादा बार साइटेशंस मिलेंगे, राइट? अभी मेरा एच इंडेक्स बढ़ गया, कितना हो गया 9, राइट? अभी मेरा एच इंडेक्स 10 कैसे होगा, जब ये पेपर को भी आपको 10 से ज्यादा बार साइटेशंस मिलेंगे, तब इस प्रकार से वो बढ़ते जाता है एच इंडेक्स, समझ में आया? और आपका सफर यहीं पे खत्म होता है एच इंडेक्स में, दैट इज एक्चुअली द लिमिटेशन ऑफ एच इंडेक्स मैट्रिक्स. ये आपका सफर यहीं पे खत्म होगा क्योंकि 10 से ज्यादा पेपर आपके है ही नहीं. फिर यहाँ पे क्या होता है ये, इसको तो 10 और मिले है ना साइटेशंस ज्यादा, 10+10=20 है इसको. तो ये केस में क्या होता है, जो ऊपर के साइटेशन से ज्यादा के वो इररिलेवेंट हो जाते हैं एच इंडेक्स कैलकुलेट करते वक्त. एक्चुअली ये प्रॉब्लम होता है, इसी की वजह से जी इंडेक्स आया, राइट? इसके वजह से जी इंडेक्स आया. थैंक यू मैम, या इट वाज वेरी क्लियर, थैंक यू. ओवर टू यू उषा मैम. डॉक्टर कटगरी, आई गेस एज मैम वाज आंसरिंग देयर आर सम मोर क्वेश्चंस. या इवन आई सॉ, या सो शुड आई टेक इट? Yes, you can take it, and then we can have Dr. Banerjee, because there are many more questions that has come on the Zoom chat. Hello, so, hello. Yeah. Yes, Dr. Kadgiri. Yeah. This hello, question ma'am. Is somebody is trying to speak. We shall request the participants at a later date to ask the questions if there are any. So over to you, Dr. Kadgiri. Yeah, I'll continue. This question is by Dr. Kajal. I have come across a conference which is going to be held in March, and the organizer says that it is going to publish selected papers in UGC Care Listed Journal, Yashu Manthan, a special issue with impact factor 6.48. When I now searched it in UGC Care List, as you showed it, ma'am, she is referring ki when you were doing your session, she searched it.
Okay. It is not showing any such journal. Is the publication predatory or something else? वो गलत चीज बता रहे हैं ना आपको. The organizer जो है वो misguide कर रहा है आपको. If that journal is not there in UGC care list, तो वो previously होगा, निकाल दिए होंगे उस journal को. वो भी हो सकता है possibility. तो so that is nice gesture actually कि उन्होंने तुरंत उसको search करके देख लिया. तो ये चीजें actually इसी चीजों के लिए आज का session था कि आप कॉन्सेप्ट्स को समझो और कोई मिसगाइड आपको कर रहा है. प्रीडेटरी जर्नल है जैसे उनकी वेबसाइट ही नहीं है, ठीक है, लेकिन वो वेबसाइट का को देते हैं. जैसे प्रीडेटरी जर्नल्स का कैसे रहता है, जैसे दे यूज द वर्ड्स लाइक इंटरनेशनल जर्नल, देन पीयर रिव्यूड जर्नल. लेकिन वो सही में पीयर रिव्यूड है क्या? ये क्रॉस चेक करना रिसर्चर का काम है, right? And that is why some standard tools are given worldwide. वो उनके बारे में knowledge होना बहुत जरूरी है. And देखिए मैं आपको सही बात बताऊँ, बहुत कम universities में web of science बहुत exhaustively use होता है. It is always कम use होता है. हमको phone आते हैं, मैंने आपको कहा से during session कि it is underutilized. हम जाते ही नहीं है एक्चुअली. मैं आपको बताऊं जो रिसर्चर्स होते हैं है ना, रिसर्चर्स हु आर एनरोल्ड फॉर पीएचडी डिग्री, तो उनका जो कोर्स वर्क होता है उसमें पहला क्वेश्चन मैं उनको यही बोलती हूँ कि कितने लोगों ने यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी की मेंबरशिप ली है. उसमें से आधे से ज्यादा लोगों को पता ही नहीं रहता कि जो पीएचडी के लिए एनरोल्ड है उनके लिए भी एक कैटेगरी है वहां पे उनको मेंबरशिप मिलती है और सभी डेटाबेसेस और रिसोर्सेस वो लोग अभी देख सकते हैं. एंड इवन द यूनिवर्सिटीज आर गिविंग रिमोट एक्सेस नाउ बिकॉज ऑफ दैट दिस कोविड-19. कभी कभी कोविड-19 ब्लेसिंग भी था हमारे लिए क्योंकि अदरवाइज हम लोग एक दूसरे के साथ में इतना मिल भी नहीं सकते थे, राइट. सो ये जो डिजिटल वर्ल्ड आया है तो उसका पूरा एडवांटेज लेना चाहिए रिसर्चर्स ने. तो अगर आप मेंबर रहोगे तो आपको रिमोट एक्सेस मिलेगा वेब ऑफ साइंस का, और आप जो रिसर्च कर रहे हो तो उसका रिव्यू ऑफ लिटरेचर लिखने के लिए आपको एक क्वालिटी डेटाबेस मिलेगा ना. तो ये चीजें रिसर्चर्स को अवेयरनेस नहीं रहता, वो अवेयरनेस करवाना जरूरी है, राइट. यस मैम, आई कैन से द इंपैक्ट ऑफ आवर सेशन इमीडिएटली यू कैन सी how the participants are trying to search and verify the things and the information useful. Yes, ma'am. Ma'am, there are some more questions. Yeah. Yes, ma'am. Some more questions, ma'am. One participant has asked, why to increase H index? Is it for visibility or any other purpose? H index is not for visibility, actually. इट इज जस्ट अ मैट्रिक्स. आपका एच इंडेक्स क्या है बताओ? हमारा एच इंडेक्स ये है. इट इज जस्ट अ मैट्रिक्स एंड द हायर द एच इंडेक्स द हायर द रिसर्च प्रोडक्टिविटी, राइट. ओके मैम. मैम द नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ऑर्डर टू एक्सेस और डाउनलोड द यूजीसी केयर लिस्ट ग्रुप 1 and 2 जर्नल्स, डू वी हैव टू रजिस्टर ऑन द पोर्टल? You will have to register. You will have to give your email ID and password, and then you will be registered. Form जो है registration का वो भर के देना पड़ता है. So that is the authenticated users or members for UGC care list. Registration must mandatory. Otherwise you will not get access to it. Okay, ma'am. Next question is. The participant is asking, ma'am, as you said about our heritage, if we have not kept any proof, what could be done at the time of assessment? See, sometimes UGC care, they will give you the list of jo remove kiya hai na journal discontinued list.
डिसकंटिन्यूटी लिस्ट वो देते हैं उसमें से आप देख सकते हो, वो एक चीज है। और दूसरी चीज ये है कि आपके पास प्रूफ नहीं है तो आपका स्क्रूटिनी जो है, स्क्रूटिनी कमिटी जो है उनका जो माइंडसेट है उसके हिसाब से डिसीजन होगा। वो दे भी सकते मार्क्स, नहीं भी दे सकते, राइट मैम? द सेम पर्सन हैज आस्क्ड इन कंटिन्यूएशन दैट दे हैव बीन पब्लिशिंग मेनी पेपर्स इन वेरियस कॉन्फ्रेंसेस व्हिच वर नॉट लिस्टेड इन स्कोपस। ओके, सो व्हाट शुड, हाउ शुड वी बिगिन ऑन आवर रिसर्च जर्नी नाउ? क्वेश्चन फिर से बताइए। या मेनी ऑफ अस हैव पब्लिश्ड पेपर्स इन वेरियस कॉन्फ्रेंसेस बट नॉट इन स्कोपस, सो एज अ न्यू बी हाउ शुड वी बिगिन ऑन आवर रिसर्च जर्नी? ओके, रिसर्च जर्नी, देखिए मुझे एक चीज नहीं समझी, कॉन्फ्रेंस में पब्लिश किया है का मतलब क्या है? इज इट कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग और इज इट प्रेजेंटिंग द पेपर, वो क्लियर नहीं है मुझे। और स्कोपस की कॉन्फ्रेंसेस जो बोले हैं वो भी क्लियर नहीं है। मतलब जो कॉन्फ्रेंसेस, कुछ कुछ कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग स्कोपस इंडेक्स करता है तो उसी कॉन्फ्रेंस का वैल्यू मिलेगा आपको, ऐसा नहीं है। आपका कॉलेज भी अगर एक कॉन्फ्रेंस ले रहा है और वहां पे आपका पेपर कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग में आ जाता है तो उसको वैल्यू तो है ना। पहले देखिए, पहले एपीआई में आपको 10 मार्क्स मिलते थे कॉन्फ्रेंस पेपर, फिर चाहे वो कौन सी भी लेवल की कॉन्फ्रेंस हो, स्टेट लेवल, नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल, 10 मार्क्स। लेकिन उसके बाद में फोर्थ अमेंडमेंट में उन्होंने उसके मार्क्स निकाल दिए, नो मार्क्स फॉर कॉन्फ्रेंसेस। लेकिन अभी फिर से उन्होंने दिए है, जो 7 पे की जो गाइडलाइंस आई है उसमें फिर से उन्होंने इंट्रोड्यूस किए। हालांकि 2 ही मार्क होंगे, 3 ही मार्क होंगे, वो कम कर दिए उन्होंने, लेकिन दे आर गिविंग द वेटेज, ऐसा कुछ नहीं है। कॉन्फ्रेंसेस में पेपर प्रेजेंट करना, दिस इज द बिगिनिंग ऑफ द योर रिसर्च जर्नी। धीरे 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 आपको लिखने का टैक्ट आएगा, आपके विषय के अनुसार जो जरूरतें है वो आपको, स्किल्स आएंगे और तभी आप अच्छे रिसर्चर बनोगे। ऑलवेज एम हाई बट स्टार्ट फ्रॉम द बेस। यस मैम, एंड आई थिंक द अदर क्वेश्चंस यू हैव ऑलरेडी आंसर्ड। Like one has asked, what is the value of paper which has been published before UGC care list? But you have already answered that question. If it falls in that assessment period, it will be considered. Otherwise, it will be not. And Usha ma'am, I think on the WhatsApp at least the questions are done. Others just, yeah, they are the same thing what ma'am has already answered about it. All thank right. Thank you so much. Thank you, Dr. Karkari. So over to Dr. Banerjee for asking the questions from the Zoom chat. Thank you, Usha ma'am. Mangala madam, there is a question by Swati madam. How to cross-check the peer-reviewed journal? See, first, while selecting the journal, you use standard tools, right? Like you go for UGC care, then go for Scopus, then go for Web of Science, then select the journal. And then every journal is having its own website. Go there, read about the journal. There they will be mentioning that is our journal is peer reviewed journal. So they are also giving the policy how they conduct peer review, right? तो उसमें कैसे होता है कि blind peer review होता है। blind peer review का मतलब क्या है? they are mentioning that thing, our policies of blind peer review. blind peer review means they will send they will shortlist 2 reviewers at least and they will send your paper, only the subject content they will send to the reviewers. Your identity
दे आर नॉट गिविंग टू द रिव्यूअर्स. ओके, मतलब आपका नाम जो है उसका दबाव नहीं आना चाहिए रिव्यूअर पे, इसलिए आपका नाम हटा दिया जाता है. सो इट इज कॉल्ड ब्लाइंड पीयर रिव्यू. दूसरा होता है डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू. डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू का मतलब ये होता है कि आपकी आइडेंटिटी तो रिमूव की ही जाती है, लेकिन जो दो रिव्यूअर्स है उनको भी नहीं पता रहता कि उनके पास में एक ही पेपर रिव्यू के लिए आया है. सो दैट देयर शुड नॉट बी एनी कम्युनिकेशन बिटवीन द रिव्यूअर्स ऑल्सो. सो इट इज डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू पॉलिसी, राइट? So, these standard journals, they always mention their policy regarding peer review process. Then they also mention regarding copyright policies. Okay? Jaise, I would like to share over here one thing. Abhi ek recent case mere saamne aaya tha, jisko humne solve kiya. A paper was published in Elsevier जर्नल. ओके, एल्सवियर के एक जर्नल में साइंस का पेपर था, वो पब्लिश हो गया. ठीक है, तो वो जो पर्टिकुलर पेपर था उसमें उन्होंने क्या किया, एक इमेज था. ओके, साइंस से रिलेटेड पेपर था, वो इमेज था, वो इमेज उन्होंने वैसा के वैसा उठा के अपने पेपर में लिया और उन्होंने नीचे पूरा बिब्लियोग्राफिक डिटेल्स लिया कि ये जो पर्टिकुलर ये है हमने ये पेपर से उठाई है, राइट? और वो पेपर क्या हो गया, रिव्यू भी हो गया. रिव्यू होने के बाद में पब्लिश भी हो गया. पब्लिश होने के बाद में जहां से वो इमेज उठाई थी, तो वो ऑथर ने देखा कि ये इमेज तो मेरी है, मेरे पेपर से ली गई है. तो उन्होंने सीधा एल्सवियर को मेल किया कि इट इज द केस ऑफ प्लेजरिज्म एंड कॉपीराइट वायलेशन और ये पेपर रिट्रैक्ट होना चाहिए. तो एल्सवियर ने क्या किया, उस पेपर को रिट्रैक्शन डेटाबेस में डाल दिया. मींस इट वाज पब्लिश्ड लेकिन ड्यू टू प्लेजरिज्म इट हैज नाउ बीन रिट्रैक्टेड. तो वो रिट्रैक्टेड पेपर में ऊपर में आता था पेपर रिट्रैक्टेड. पेपर रिट्रैक्टेड होना मतलब उसमें बहुत सारी चीजें गलत हुई है, इसीलिए उन्होंने उसको पब्लिकेशन स्टेटस से हटाया. अभी वो केस मेरे सामने आई कि मैडम आप एडवाइस करो कि हम एल्सवियर को बता सकते हैं क्या, वो ऐसा ऐसा है, हमने पूरा साइटेशन दिया वगैरह वगैरह. तो मैंने वो एल्सवियर का जो जर्नल था जिसमें इनका पेपर आया था उसके पॉलिसीज ढूंढी. तो उसमें जर्नल के पॉलिसी में लिखा था कि अगर आप किसी और कॉपीराइटेड वर्क से बिना परमिशन कुछ डेटा लेते हो, हाँ यू हैव गिवन एट्रीब्यूशन इट इज ओके, बट हमारी पॉलिसी है परमिशन लेने के बाद में आप रिप्रोड्यूस करो उसको. तो आपने परमिशन नहीं है इसलिए आपका पेपर रिट्रैक्ट होता है. तो फिर मैंने उनको समझा के बताया कि आपने इमेज ली तो आपने जो ओरिजिनल ऑथर है उसको एक लेटर डालना था, ईमेल डालना था कि मैं केवल एक इमेज ले रहा हूँ, और उन्होंने परमिट किया तो फिर जर्नल वालों को कोई ये नहीं था, प्रॉब्लम नहीं था. लेकिन वो हुआ नहीं ना, वो हुआ नहीं उसकी वजह से वो पेपर ही निकाल दिया उन्होंने जर्नल में से. ऐसे चीजें भी बहुत होती है अभी ना. सो you should be very careful. That is actually publication ethics में आता है ये सब retraction and all. तो फिर उनको समझा के बताया तो फिर वो मान गए कि okay चलो. लेकिन कैसे थोड़ा सा author के लिए वो कैसे insulting लगता है ना, हमारा paper Elsevier ने publish किया और फिर निकाली. और actually वो जो original author थे उन्होंने कहा कि वो diagram मैंने खुद ने बनाई है. I have not reproduced that particular diagram from any other work. मैंने एक special software का use करके मैंने वो diagram बनाई है. So it is my copyright. तो ये सब issues है journal publications के. So always remember select the proper tool, then select the proper journal before sending any paper. Go to the about journal link, read all the policies of that particular journal. Okay, so you can do that. Thank you.
Thank you, ma'am. I think Swati madam has got her query solved. Ma'am, there is a question from Gopal Joshi, sir. He says that you have explained very well, beautifully, the G index. But how do we improve on our G index? How to improve the index? G index, ma'am. How do we improve our G index? Okay. देखिए आपका इंडेक्स बढ़ाने के लिए देर इज अ टूल एंड कॉन्सेप्ट दैट इज सेल्फ आर्काइविंग ऑफ रिसर्च. ठीक है, दैट इज अ डिफरेंट पार्ट, राइट. सेल्फ आर्काइविंग का मतलब है कि आपका पेपर एल्सवेयर जर्नल में आ गया, तो एल्सवेयर जर्नल का वेटेज आपको मिला, तो वो पब्लिश्ड पेपर आपने क्या किया कि आपका पेपर पब्लिश्ड है उसको उठा के आपने डिजिटल आर्काइव में डाल दिया, आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक आर्काइव में डाल दिया. ये सब्जेक्ट स्पेसिफिक आर्काइव्स जो होते हैं उसको गूगल इंडेक्स करता है, तो आपका पेपर ओपन एक्सेस में आ गया. अभी जब तक वो केवल जर्नल में था तो वो सब्सक्राइबर तक ही जाता था, तो उसको ज्यादा साइटेशंस नहीं आएंगे. लेकिन जब आपने सेल्फ आर्काइविंग का प्रोसेस करके उसको गूगल तक पहुंचाया और आपके पेपर को ओपन एक्सेस दिया, तो नेचुरली पूरा वर्ल्ड उसे देखेगा, ज्यादा लोग उसे पढ़ेंगे, और अगर क्वालिटी है तो ज्यादा से ज्यादा साइटेशंस जो है आपको मिलेंगे. सो योर इंडेक्स विल बी इम्प्रूव्ड, राइट. तो उसके लिए वो सेल्फ आर्काइविंग का प्रोसेस जो है वो करना पड़ता है, एंड उसके लिए आपको दैट इज अनदर 1 आवर लगेगा. क्योंकि और आपको उसमें भी सेल्फ आर्काइविंग करने के पहले भी एक चीज की ये करना पड़ेगा. यू शुड गो टू शेरपा रोमियो डेटाबेस, जो हर पब्लिशर, जो वर्ल्ड वाइड रिनाउंड पब्लिशर है, इवन फ्रॉम इंडिया 124 पब्लिशर्स को उन्होंने रजिस्टर किया है. तो वो जर्नल्स पब्लिशर्स की कॉपीराइट और सेल्फ आर्काइविंग पॉलिसीज उन्होंने क्या किए है, स्टडी करके शेरपा रोमियो डेटाबेस बनाया है, दैट इज एक्सेसिबल फ्री ऑफ कॉस्ट. तो वहां जाके आप वो जर्नल का नाम डालिए और उसकी पॉलिसी देखिए. उन्होंने क्या किया है कि जैसे ब्लू, ग्रीन, ब्लू, येलो एंड व्हाइट, ऐसे कैटेगरीज में उन्होंने पब्लिशर्स को डिवाइड किया है. तो ग्रीन पब्लिशर है तो आप प्रीप्रिंट, पोस्ट प्रिंट, रीप्रिंट कोई भी स्टेज में आर्काइव कर सकते हो. ब्लू है तो आप पोस्ट प्रिंट और रीप्रिंट को आर्काइव कर सकते हो. इफ इट इज येलो देन यू कैन ओनली आर्काइव प्रीप्रिंट, नॉट पोस्ट प्रिंट एंड नॉट रीप्रिंट. एंड इफ द पब्लिशर इज व्हाइट कैटेगरी पब्लिशर देन यू शुड नॉट गो फॉर आर्काइविंग. तो according to my study, one of my students, she has done PhD in this particular topic. और हमारे जो results आए उसमें maximum publishers, they are allowing self-archiving. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you, ma'am. Ma'am, there is a question from Harshvardhan, sir, and he says that I found my whole paper written in changed words smartly. What to do in such a case? Please guide. Lodge a complaint. So I think Harshvardhan sir, you got your answer. Yeah, sir. उन्होंने आपके paper का paraphrasing किया है smartly, right? And the whole paper, मतलब जो fair use होता है वो unfair हो गया है. The whole paper. तो आपने सीधा वो जर्नल पब्लिशर को कंप्लेंट करना चाहिए, आपके प्रूफ्स देने चाहिए कि ये पेपर मेरा ऑलरेडी पब्लिश्ड है और उनके बिफोर पब्लिश्ड है, राइट. तो वो पेपर पब्लिशर रिट्रैक्शन में डाल सकता है, आज भी डाल सकता है. इट इज स्मार्ट प्लेजरिज्म. दैट्स अ न्यू टर्म मैम, स्मार्ट प्लेजरिज्म. Thank you so much. Ma'am, Dr. Kuljeet is there with us. And I think Dr. Kuljeet had raised her hand a while ago. She has some query. Dr. Kuljeet, over to you if you would like to present your question, ma'am.
I think we are unable Hello? To yeah, Dr. Kuljit, please. Yes, ma'am. Thank you so much, Mangala ma'am, for your insert for today's session. I have two questions. Question number one is, as you mentioned in your presentation, rather than we write 10 paper, we should write one paper for good quality of paper. So as quality journal, we major mention in Scopus. Okay. So what? I have my own experience, but if I search one journal whose index in Scopus, and it is journal paper, it is not high level of paper, and they just asked me, you pay 35,000. They said your paper will publish in 2 days. Just pay 35,000. So how we will be award this kind of the quality of research paper which is published in Scopus? Can you throw some light on that, ma'am? Actually, article processing fees जो होती है वो generally open access journals लेते हैं क्योंकि they give free access to their journals, right? If it is subscription, that you will have to check first whether it is subscription based journal or it is open access journal. Okay, that is the first thing. See, subscription based journals, they generally do not charge money as article processing fees, right? And as far as my opinion is concerned, मैं खुद कभी ये चार्ज देके पब्लिश नहीं करवाई. सो चेंज द जर्नल, चेंज द जर्नल. ओके मैम, बिकॉज इट्स मेंशन इट इज सब्सक्रिप्शन बेस्ड जर्नल. हाँ, इट इज सब्सक्रिप्शन बेस्ड जर्नल, सो अवॉइड दैट पर्टिकुलर जर्नल. मे बी उनकी प्रैक्टिसेस जो है वो ठीक नहीं है. वैसे है, बड़े बड़े पब्लिशर्स के भी कुछ जर्नल्स है, दे चार्ज फ्रॉम द ऑथर, लेकिन मुझे खुद को नहीं पसंद आता वो के वो जो चार्ज वो ये करते. तो वो अपना पर्सनल क्वेश्चन है मैम, वेदर आपको करना है या नहीं करना है. लेकिन ऐसे नहीं मैम, जो गलत प्रैक्टिसेस है ना, उसको प्रमोट भी नहीं करना चाहिए हम लोगों ने बींग ऑथर. यस मैम, एज ए रिसर्चर, वेन अभी अपने को जैसे समझो कॉलेज बोलता है, जो हाई अथॉरिटी बोलती है कि नहीं आपके इतने पेपर पब्लिश होने चाहिए, मे बी नेट पर्सपेक्टिव, एनबीए पर्सपेक्टिव, तो दैट मीन्स कैसा है कि अगर स्कोपस में जाना है सो वी हैव टू पे 35,000. चाहे तो फिर अगर जो अनपेड वाले है, इट विल टेक लॉन्ग, यू नो, लेंथी प्रोसीजर, मे बी 2 साल तक भी उनका कुछ रिवर्ट आता नहीं है कि पेपर का क्या स्टेटस है. ओके मैम, एंड द सेकेंड थिंग कि अभी यूजीसी केयर में जो भी जर्नल उन्होंने इंडेक्स किया है, दैट इज ग्रुप वन. ओके मैम, जो जर्नल ऑलरेडी लिस्टेड है स्कोपस में या वेब ऑफ साइंस में, तो इवन आई एम ऑल्सो मैनेजिंग 2 जर्नल इन माई कॉलेज, एंड हमारा एक जर्नल यूजीसी केयर लिस्ट में था, बट वो 2018 में उन्होंने निकाल दिया. एंड वी वेन बी calling call for paper, we are clearly mentioned it is not under यूजीसी केयर. सो ऑथर शुड नॉट बी, यू नो, कन्फ्यूज के पहले था अभी नहीं है. सो दैट इज वी आर डूइंग कि इट इज नॉट अंडर केयरलेस. इवन पर्सनल मेल पे भी हमारे को जब भी क्वेरीज आता है, हम क्लियरली मेंशन करते हैं कि नहीं, इट इज इन द प्रोसेस, बट टिल डेट इट इज नॉट अप्रूव्ड जर्नल. सो इट इज ऑथर चॉइस, इफ दे वांट दे कैन कंट्रीब्यूट, अदरवाइज नॉट. बट मैम, इन दिसंबर 2020, बिकॉज यूजीसी की तरफ से भी हमको कुछ रिस्पॉन्ड नहीं आया, और उन्होंने बोला है कि जो अभी जर्नल जो है वो रिकमेंड करेगा कौन, दोज आर टीचिंग दिस सब्जेक्ट. फॉर एग्जांपल, लाइब्रेरी साइंस का जर्नल है, दोज फैकल्टी आर टीचिंग दिस सब्जेक्ट, और मे बी यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियन, है ना. तो वी कंप्लीट दिस प्रोसेस इन दिसंबर, एंड आई थिंक 37 रिकमेंडेशन सक्सेसफुली वी रिसीव के इन लोगों ने हमारे जर्नल को रिकमेंड किया है. बट जब भी वो लिस्ट अपडेट हुई, नीदर यूजीसी, यू नो, गिव एनी ईमेल टू अस कि आपका जर्नल अभी भी नहीं हुआ है या अभी आपको इतने रिकमेंडेशन की, क्योंकि वो जो वेबसाइट है बनाई हुई उसमें खाली प्रोसेस किया है कि यू कैन रिकमेंड योर जर्नल थ्रू योर आईक्यूसी सेल. ओके, बट दे
have not mentioned how many recommendation required, how you receive any query from UGC, because ma'am देखो आज हर researcher के लिए possible नहीं है कि वो UGC care list में अपना paper publish करे, maybe for your PhD purpose, maybe any their academic purpose, and none of also have that much capacity, or maybe institute also not provide that much support कि आप 35,000 देके एक paper publish करो. So maybe somewhere as a researcher also feel कि उसका जो research है वो मतलब किस स्टेप पे पहुंचे. सो दीज आर सम क्वेरीज विच फ्रॉम आई फील टू यू नो शेयर माई कलीग. सो हाउ यूजीसी इवेलुएट दैट इज मैम स्टिल क्वेश्चन मार्क. आप एक काम क्यों नहीं करते, जस्ट एक एडवाइस देना चाहती हूँ. यूजीसी के रीजनल सॉरी यूजीसी केयर लिस्ट के जो कमिटी बनी है ना, और नोडल्स दिए ना उन्होंने अलग अलग रीजन के, yes. के लिए अलग अलग ऑफिसेस दिए है, एक एक यूनिवर्सिटी को शॉर्टलिस्ट किया है. आप वहां पे yes, थोड़ा करेस्पोंडेंस कीजिए ना कि ऐसा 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 है. नहीं तो अभी अभी भी लिंक खुली है एक्चुअली, अभी रिसेंटली मैंने देखा था वो. I agree with you, ma'am. 10 मार्च तक लाइन खुली हुई है, लेकिन मेरा बोलने का मतलब है कि जो हमारे लाइब्रेरी प्रोफेशन में है, अगर लाइब्रेरी का जर्नल कोई है, इफ somebody is putting their effort to you know list a journal quality wise, तो it's no doubt कि होना ही चाहिए जैसा क्वालिटी पेपर्स है, जैसा पब्लिश होना चाहिए. बट कैसा है ना मैम, when we ask this query to our nodal office जो यूनिवर्सिटी को दिया गया है, ओके मैम, इवन अपनी जो मैम है पूना वाली मैम, मेनी टाइम वी यू नो ट्राई टू कॉन्टेक्ट विद हर, बट यू नो मे बी वेन यस यस, बट वी विल नॉट गेट एनी पॉजिटिव रिस्पॉन्स फ्रॉम देयर एंड. आई थिंक कुलजीत मैम यू गॉट आंसर्स टू योर क्वेरी फ्रॉम मंगला मैम. मंगला मैम थैंक यू वेरी मच. You can see the participants are so very well satisfied with all the answers that you have given to their queries. The queries were genuine from their mind, and you have answered each and every query so beautifully. Thank you, Mangala ma'am, from all of us. Thank you, ma'am. Over to you, Usha ma'am. WhatsApp questions in the chat box is done. Over to you, Usha ma'am. Yeah, thank you, Dr. Banerjee and Dr. Tadgari. Mangala ma'am, it was fantastic, and you explained so beautifully, and you've given us solutions to a lot of issues that we are facing also. Now we are coming towards the end of the session, but before that, I'm going to be requesting my colleague, Dr. Karuna Sinha, Associate Professor at JCE, to provide her reflections on the session and the closing remarks. Over to you, Dr. Sinha. Thank you, Dr. Borkar, and good evening to Mangala ma'am and all the participants. Namaskar, ma'am. The topic was on accountability of the research productivity. Ma'am, it's usually said that accountability is a central issue in ethics. And research accountability definitely refers to concerns and practices used and promoted for ethical conduct of research. मैम आपका जो ओवरऑल टॉक जो था सेशन था, आई थिंक द फोकस ऑफ मेंटेनिंग एथिक्स इन रिसर्च एंड एक पेंडोरमा बॉक्स जिसको बोलते हैं ना हम लोग, तो आपने एक नॉलेज और इंफॉर्मेशन का पेंडोरमा बॉक्स खोल दिया मैम. विद व्हेन वी टॉक अबाउट यू स्टार्टेड विद यूजीसी लिस्ट ऑफ जर्नल्स, क्वालिटी जर्नल्स, डिफरेंस बिटवीन टू ग्रुप्स ऑफ जर्नल्स प्रिस्क्राइब by UGC, then what is research impact and how research impact factor is measured also, citation database, citation impact, evaluation tools, its importance from the NAAQ perspective also. You gave us complete picture that how these publications are important from the NAAQ perspective or also for any institution. How to calculate H index? I'm sure that we all are there in research, ma'am. But yes, there were so many new things to be learned today when we talk about H index and how to calculate that also. And how that shows us that how
or how much research productivity is there as far as our research is concerned. What is Indian Citation Index and how many journals are there under Indian Citation Index also? Then journal impact factor, what is that and how to calculate it also? Major journal evaluation tools you discussed and you showed us comprehensive information you provided us that what are these tools and how we can use them. How we can register at different sites if we are active researchers also. Ma'am, I'll just say that you provided us a beautiful framework today of how can we publish original papers, how we can maintain originality in research. And yes, of course, when you said that research is original and how we can maintain ethics in our publication also. With your discussion during question answer hours, I'm sure that it was a more than 1 hour for question answer. That's what I said, hours. Ma'am, aapne jo bhi kuch answers de diye, it was like, yes, originality is the crux of any research. आपका पब्लिकेशन आपका ओरिजिनल चीज कोई चुराता है तो आपको क्या करना चाहिए उस समय पे. आई एम श्योर दैट योर फ्रेमवर्क इज गोइंग टू बी ऑफ ग्रेट हेल्प टू ऑल ऑफ अस एज रिसर्चर्स एज फार एज आवर पब्लिकेशन एज फार एज डिसमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन आफ्टर द रिसर्च इज कंडक्ट. थैंक यू सो मच मैम फॉर अ वेरी इंसाइटफुल फॉर अ वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ अस एज रिसर्चर्स हैव ह्यूज टेक अवेज टूडे from your session. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Over to you, Dr. Borkar. Very well expressed, Dr. Sinha. You have voiced all our feelings and we were not really able to express, but you've said it so beautifully. But I would be failing in my duty if I don't invite my colleague, Dr. Manjeet Sambe, Associate Professor at JCE, to provide a formal vote of thanks. So over to you, Dr. Manjeet. Thank you. Thank you, Dr. Usha Borkar. It is my pleasure to express my gratitude to Dr. Mangala Hirwade for sparing valuable time to be with us today and share with us such valuable insights on how to make our researches. Madam, you threw light on how to measure the H index and the impact factor of our researches, mentioned about genuine databases, cautioned about how not to be misled by bogus impact databases, how to evaluate the journals in which we wish to publish our researches. You touched upon the journal evaluation tools, also elaborated the database of researchers' profile on which we can post our profiles for maximum visibility. And finally, you elaborated on the altmetrics tools, which tell us about our citations on the latest social media platforms in the digital world today. All researchers aspiring for making an impact of the researchers genuinely for the cause of contributing to the database of knowledge, as well as those who wish to benefit as scholars in the process of NAC accreditation or the API or CAS related promotions, have benefited profusely with this talk today. Madam, in a very engaging manner, you took us on a journey from citations to altmetrics. On behalf of Gujarat Research Society's Hansraj Jeevandas College of Education, our principal, Dr. Anita Swami, I once again express my heartfelt gratitude, madam, for being with us today. I also thank our principal, Dr. Anita Swami, for conceiving such a webinar on such a pertinent topic. The entire HJCE team, the non-teaching and the teaching faculty, and also our participants for being with us, for all the lovely questions that you posted and made our webinar so vibrant and successful. Once again, thank you to all, and especially Dr. Mangala. Over to you, Dr. Usha.
Thank you, Dr. Manjeet, and thank you, ma'am. It was absolutely, I would say, a delight listening to you. But our participants have more demands, and they have asked for at least two more sessions from you. And we hope to connect to you once again. And we hope that you will be able to, you know, share your expertise with respect to writing a research paper, and how we should ensure that we maintain ethics in our research work. So with that, ma'am, and all dear participants, it's time for us to say goodbye. The feedback link will be posted on the WhatsApp group. It's a request to all the participants to kindly fill up the feedback link so that we can process the same and issue you the e-certificate. We hope from Ed Agency that you all will be here to attend many more sessions, and we would continue with our journey of being lifelong learners and researchers. With that, we say goodbye. Stay safe, stay healthy. I would request our admin staff, Mrs. Aditi Nerurkar and Dr. Pallavi Tarekar, to kindly end this meeting. Thank you, Mangala ma'am, once again. Thank you so much for such a wonderful session. Thank you.